بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم لوگ امت مسلمہ کی دعوت علمی فکری اور تہذیبی تاریخ کا مطالعہ کر رہے ہیں اور آج ہمارا ٹاپک ہوگا کہ تہذیبی عروج کے دور میں علمی اور فکری ہسٹری کیا ہوگی، یعنی کیا کیا علم مسلمانوں نے سیکھے اور اس کا پھر رزلٹ کیا ہوا. یہ ہمارا ٹاپک ہوگا اور ٹائم لائن آپ کو یہ یاد ہوگی کہ 133 ٹو 656 یہ ہمارا ہجری کیلنڈر میں یہ ہوگا، اور 750 ٹو 1258 کا جو پیریڈ ہے عیسوی کیلنڈر میں، تو یہ ہماری ریسرچ ہوگی. پچھلے لیکچرز میں آپ نے دیکھا تھا کہ اس ٹائم میں پولیٹیکلی بنو عباس کی حکومت وہ ہو گئی تھی تیار، اور ابتدائی دور آیا اور پھر ایک عروج کا پیریڈ رہا 158 ٹو 246 ہجری، لیکن پھر زوال آیا اور اس کے بعد پھر مختلف علاقوں میں الگ الگ حکومتیں بن گئیں جو انڈیپینڈنٹ ہو گئیں. لیکن ٹھیک ہے کہ انہوں نے ایک عزت کے طور پر بنو عباس کے خلیفہ کو خلیفہ قرار دیا ہوا تھا، ان کو کچھ ٹیکس بھی دیتے تھے اور جمعہ کی نماز میں ان کا نام بھی وہ نوٹ کر لیتے تھے کہ جناب وہ ہیں ہمارے حکمران، لیکن ایکچولی اس علاقے کے جو بھی بادشاہ وہی ہوا کرتے تھے. پھر عباسی خلافت میں دوبارہ احیاء ہوئی، کچھ امپروومنٹ آئی، لیکن پھر اس کے بعد ڈیزاسٹر بھی آیا 575 ٹو 656 ہجری، یہ آپ پڑھ چکے ہیں. مختلف علاقوں میں، اسپین میں، افریقہ میں، پھر اس کے بعد یمن، ایجپٹ، پھر ترکی، ایران، پھر خراسان جو تاجکستان، ازبکستان، افغانستان ہے، پھر اسی طرح سندھ، پنجاب اور پھر انڈیا میں بھی الگ الگ حکومتیں، یہ بادشاہی حکومتیں الگ الگ بن گئی تھیں. تو یہ پولیٹیکل تو یہ سچویشن تھی. اب اس کے اندر علمی اعتبار سے کیا امپروومنٹ ہوئی، یہ اب ہمارا ٹاپک ہوگا. پچھلے لیکچر میں تو آپ نے پڑھ لیا تھا کہ تہذیبی عروج کے دور میں علم و فکر کیسے سٹارٹ ہوا تھا، کہ کاغذ کا انقلاب آیا تھا، کہ جب پیپرز مسلمانوں نے سیکھ لیے تھے اور پھر اب انہوں نے اس کی بہت سی فیکٹریز بن گئی تھی اور ہر طرف کاغذ تھا، تو پھر علم بہت تیزی سے پھیلا، پھر ایجوکیشن کا سسٹم بہت اچھا بن گیا تھا، اور سماجی اور علمی انقلاب بھی آیا اس کے نتیجے میں کہ لوگوں میں علمی شوق آیا اور لوگوں نے علم سیکھے. تو یہ پچھلے لیکچر میں ہماری ڈسکشن ہو چکی تھی. اب ہمارا ٹاپک یہ ہوگا کہ ایک ایک علم کو ہم لے کے الگ الگ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا رہا. تو آج کے اس لیکچر میں ہم لوگ عربی زبان، علوم القرآن، سنت نبوی اور احادیث، اور پھر علم الفقہ، یہ ہماری ٹاپک ہوگا. اس کے بعد پھر اگلے لیکچرز میں ہم لوگ علم تاریخ، پھر ہم نیچرل سائنسز میں ہم دیکھیں گے کہ کیسے مسلمانوں نے کیا سیکھا اور اس میں کیا انہوں نے ایڈ بھی کیا، اس میں کہ فزکس، کیمسٹری، میتھمیٹکس، آسٹرانومی اور جیوگرافی، میڈیسن، اس میں انہوں نے کیا کیا. پھر سوشل سائنسز میں بھی ہم دیکھیں گے کہ سائیکالوجی، سوشیالوجی، اکنامکس، پولیٹیکل سائنسز، ان سب میں کیا مسلمانوں نے سیکھا اور اس میں ایڈ کیا کیا. اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم آخری لیکچرز میں ہم پھر دیکھیں گے کہ پراسرار علوم کیسے پیدا ہوئے، پھر فلسفہ اور علم الکلام یہ کیا تھا، اس میں کیا فرقے بنے اور کیا رزلٹ آیا، اور پھر تصوف اور روحانیت یہ کس طرح سے ڈیولپ ہوئی. تو یہ ہمارا اصل ٹاپک یہی ہوں گے، لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لیے ہمیں دو تین لیکچرز کی، بلکہ شاید چار لیکچرز کی بھی ضرورت ہمیں پڑے گی. تو ہم لوگ عربی زبان سے ہی اور علوم القرآن سے ہی ہم سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے تو عربی زبان میں آئے، عربی زبان کا مسلمانوں میں کیا حیثیت رہی ہے. دیکھیے کہ عرب ہی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا میسج پہنچایا تھا، اور اس کو قرآن مجید کی شکل میں پورا اللہ تعالیٰ کا پورا میسج پہنچا دیا تھا. تو پھر ہوا کیا کہ عربوں کی تو یہ پوزیشن ہو گئی تھی کہ انہوں نے
उस जमाने की दोनों सुपर पावर्स पर्शियन एम्पायर और रोमन एम्पायर दोनों को फतह किया, तो फिर ये ताजकस्तान से लेके और मराकश तक तो ये सहाबा कराम के जमाने में हो गई थी, और फिर उसके बाद स्पेन और सिंध, और फिर सिंध से लेके इंडिया तक की कुछ अरसे में हुकूमतें बन गई थी मुसलमानों की। तो फिर अरबी जुबान का क्या असर आया और कुरान मजीद का क्या असर आया, ये हमारा टॉपिक है। तो अरबी जुबान में देखिए, सबसे पहले तो ये देखिए कि एक बिल्कुल लिंगुआ फ्रांसा बन गई थी अरबी, यानी मुश्तरक जुबान बन गई थी। वजह क्या थी कि अब मुसलमानों की हुकूमत जब ताजकस्तान से लेके और स्पेन तक आ गई, तो फिर बहुत से मुसलमान इधर उधर आए, फिर उन्होंने दावत पहुंचाई थी जो आप पढ़ चुके थे उसकी, तो उसमें से फिर रिजल्ट हुआ कि बहुत सी कौमों के जो लोग हैं वो भी ईमान लाए। तो फिर जाहिर है कि उनकी अपनी जुबान थी, हर एक की अपनी अपनी लैंग्वेज होती थी, लेकिन अब यह था कि मुसलमानों के लिए कि बड़ी आसानी हो गई थी कि वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक इमिग्रेशन करना या एक सफ़र करना ही उनके लिए बहुत एक फैशन बन चुका था। बिजनेस भी चला रहे थे और साथ साथ इल्म भी हासिल कर रहे थे, तो ये एक सिचुएशन थी। तो उसके लिए अब जाहिर है कि एक बिल्कुल ग्लोबल लैंग्वेज की ज़रूरत थी, और वो अरबी ज़ुबान ही बनी कि जिसके ज़रिए से, यानी अब अगर इंडिया से आप चले और आप इजिप्ट में चले गए, आपने बातचीत करनी है, तो आपको अरबी आनी चाहिए। तो उसके लिए फिर ये होता कि इंडिया और सिंध में भी लोग अरबी सीखते और जाके दूसरे ममालिक में ऐसे बात करते। इसी तरह अगर कोई मराकश के लोग अगर अफगानिस्तान में आ गए, इंडिया में आ गए, तो उन्होंने अगर बात करनी है तो अरबी में करनी है। तो इस तरह से अरबी एक बिल्कुल ग्लोबल लैंग्वेज बन गई। इसको बिल्कुल आप ऐसे ही देख लें उसके एग्जाम्पल कि जैसे हम लोगों के भी हर एक की अलग अलग जुबानें होती हैं, लेकिन ग्लोबली आजकल इंग्लिश की लैंग्वेज है कि जिसमें आप किसी भी मुल्क में जाएं तो आप इंग्लिश में ही बात करते हैं। तो सेम जब मुसलमान सुपर पावर बने थे तो उस वक्त अरबी में बात चलती थी। अब इसमें हुआ क्या कि गैर अरब अफराद में अरबी सीखना और शादियां भी हुई। अच्छा, अरबी क्यों सीखी? इसलिए कि उन्होंने दूसरे मुल्कों में जाना है, बात करनी है और कुरान को पढ़ना है। और फिर जब ये बुक्स भी जिस वक्त पब्लिश होनी शुरू हुई तो इसको भी तो पढ़ना है ना, तो अरबी सीखनी जरूरी हुई। लेकिन उसमें एक बड़ा फैक्टर शादियों का आया, यानी हुआ क्या कि अरब मुख्तलिफ इलाकों में जाके सेटल हुए थे, सहाबा किराम में भी हो गए थे, फिर अगली नस्लों में भी बहुत से लोग इधर उधर सेटल हुए तो फिर वहां के लोगों में शादियां भी हुई। तो जब शादियां हुई तो फिर अब अगली नस्ल पैदा हुई। अब अगली नस्ल को अपने बाप की जुबान भी आ गई और अपनी माँ की जुबान भी आ गई, अब जो भी लैंग्वेज थी उनकी, लेकिन एक उनमें से अरबी थी जिससे उनको आ गया यह तरीका। अब जब शौक आया तो फिर दीगर जुबानों का अरबी जुबान में तर्जुमा का एक बड़ा सिलसिला हुआ, यानी अब मुसलमानों में एक ये शौक पैदा हुआ इल्म का। और ये ज्यादातर शौक आप पढ़ चुके हैं उसमें कि उन लोगों को ज्यादा शौक आया जो गैर अरब थे। अरबों में कुछ इतना इल्मी जौक नहीं था बहुत ज्यादा, तो लेकिन अब जाहिर है कि अब ईरानी लोग जो हैं वो मुसलमान हुए हैं, या तुर्कमानिस्तान के लोग जो हैं वो मुसलमान हुए हैं, या मराकश के हुए हैं, तो इनको पहले ही इनका टैलेंट था कि अपने पेरेंट्स से उनको एक ये शौक था कि जुबान सीख के मजीद उलूम हासिल करना, तो वो एक इल्मी शौक उनमें रहा। और वहां से फिर ये हुआ कि अरबी जुबान में ही हम ट्रांसलेट करें। अब ये अरबों ने जिनकी हुकूमत थी उन्होंने स्पेशली ये कहा कि जे जनाब आपकी जुबान में जो जो इल्म है इसको प्लीज ट्रांसलेट करके अरबी में करें। और खुद मौविया रजी अल्लाह तआला ने अपने जमाने में ये कर लिया था कि ब्यूरोक्रेट्स जो रोमन एम्पायर के थे इनको कहा कि भी आप ये गवर्नमेंट के जितने मामलात हुए इन सब को आप अरबी में ट्रांसलेट करके आप बकायदा बुक्स की शक्ल में हमें दें। तो इन्होंने किया, तो उसको सैलरी देते रहे। लेकिन इससे ज्यादा फिर ये मामला हुआ कि जब बनु अब्बास की हुकूमत बनी थी तो इन्होंने तो ये किया कि बहुत सारे एरियाज के जैसे इंडिया
ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, इन सबको कहा था कि भी आपके पास जो जो इल्म है इसको आप अरबी में ट्रांसलेट करें, उसके लिए उनको सैलरीज मिलती थी। और इन लोगों ने फिर पूरा अरबी में ट्रांसलेट किया। इसकी कुछ डिटेल मैं और आपके सामने अर्ज करूंगा। दीगर जुबानों के अल्फाज और तसव्वुर जो कॉन्सेप्ट हैं ये अरबी में दखल हो गए, यानी हुआ क्या कि आप और जुबानों के असरात वो अरबी में आ गए, बहुत से अल्फाज भी आ गए, कॉन्सेप्ट्स भी आ गए, ये भी आ गया, तो लोगों का इल्म फैलने लगा। और मजहबी असरात से हम देखिए कि कुरान मजीद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात ये बहुत ज़्यादा आम होने लगे, इसलिए कि जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को जिन्होंने कबूल किया था तो इनको ये पता था, चल गया था कि भी ये जो कुरान मजीद है ये अल्लाह ताला की किताब है, अब इसे हमने पढ़ना है और इस पर गौर करना है और इस पर अमल करना है। तो लोगों में ये शौक आया और अरबी भी सीखी और कुरान भी सीखा। और फिर ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ कैसे गुजरी और आपने क्या क्या इरशादात फरमाए, तो इन सब पे अहदीस वो फैलने लगी, तो वो भी उन्होंने सीखनी शुरू की। तो इससे भी अरबी के असरात ऐसे आए। और फिर अरबी जो है, आप ये देखिए कि स्पेन की जो लैंग्वेज मेन थी वो अरबी हो गई थी। अब स्पेनिश बहुत से लोग वो थे, वो ईमान लाए थे, तो अपनी जो भी स्पेनिश जुबान उस जमाने में वो करते थे वो था, लेकिन उसके साथ अरबी भी उन्होंने सीखनी शुरू कर दी। अच्छा, उन्होंने चलो इतना ना सीखा हो लेकिन अगली नस्ल ने ज्यादा सीखा, तो अगली नस्ल दर नस्ल ये लैंग्वेज ज्यादा फैलने लगी। अब एक बड़ी डेवलपमेंट हुई जुबान में, ये रस्मुल खत का इर्तका। वर्रकीन में फने खताती, यानी इसको आप कैलीग्राफी कहते हैं। यानी ये वर्रकीन कौन थे, ये पिछले लेक्चर में मैंने अर्ज किया था कि वर्रकीन कुछ ऐसे स्पेशलिस्ट थे कि किसी भी स्कॉलर ने किताब लिखी है तो वो चाहते हैं कि भी इसकी ज्यादा कॉपीज बन जाए। तो वर्रकीन वो लोग होते थे कि जिनके पास बहुत बड़े पेपर्स होते थे, तो इनको आप एक उस्ताद ने या एक स्कॉलर ने अपनी किताब दी कि जनाब आप इसकी कॉपीज बना दे, तो वो उसके लिए हजारों कॉपीज बना देते थे वर्रकीन। और उन्होंने फिर ये कैलीग्राफी को इम्प्रूव किया कि अरबी जुबान का कुछ फॉन्ट बहुत अच्छा नहीं था, लेकिन अब नित नए खतूत, खतूत या खत से मुराद फॉन्ट्स, के फॉन्ट बड़े अच्छे अच्छे बनने लगे। इसके लिए कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने अर्ज कर रहा हूं। ये देखिए, इब्तदाई दौर का फॉन्ट ये था, ये जो येलो कलर की एक पुरानी किताब की ये पिक्चर है, तो ऐसा था। उसके बाद तो फिर नए नए खतूत बने, बहुत से फॉन्ट बने, खत्ते कूफी, ये देखिए, ये आप रिलेटिवली आपको बेहतर नजर आएगा, आपको पढ़ना आसान होगा। लेकिन उससे ज्यादा अच्छा खत्ते नुस्ख ये आया। अब देखिए, ये सूरतुल फातिहा है तो आपको फौरन इसमें समझ आ जाएगी, इसमें और ज्यादा अच्छा फॉन्ट आया। और फिर उससे भी अच्छा फॉन्ट बन गया खत्ते सलस, जो जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ है, तो ये इस तरह का फॉन्ट हुआ। तो ये देखिए, ये चार की एग्जाम्पल है, वरना और बहुत से फॉन्ट ईजाद हुए। और लेकिन प्रैक्टिकली हम ये देखेंगे कि ये खत्ते सलस और खत्ते नुस्ख ये ज्यादा कॉमन हुए। तो आप अगर पुरानी कोई आपको बुक मिल जाए जो आपसे कोई 1000 साल पुरानी बुक्स हो, तो वो आपको इन्हीं फॉन्ट्स में आपको नजर आएंगे। लेकिन और भी उससे पुरानी कुछ और फॉन्ट्स के भी मिल जाएंगी, लेकिन नया सिलसिला। जैसा कि पिछले लेक्चर में मैंने अर्ज किया था कि उस जमाने में तो ये हुआ कि जब ये अपने हाथ से इस तरह से लिखना शुरू हुआ, तो वो बुक्स भी आज तक अवेलेबल हैं बहुत सी। यानी हुआ क्या कि बहुत बड़ी बड़ी लाइब्रेरीज बनी, और वो लाइब्रेरीज में ये करने लगे कि अब जिस स्कॉलर ने जो बुक अपने हाथ से लिखी है तो वो ही अवेलेबल हो जाए। तो ये एक लाइब्रेरीज डेवलप होती रही। उसकी एग्जाम्पल मैंने अर्ज की थी कि आप मक्का मुकर्रमा में और मदीना मुनव्वरा में, वहाँ की लाइब्रेरीज में आप देख लें, तो वो आपको बहुत 1000-1200 साल पुरानी बुक्स आपको मिल जाएंगी। अब आप लेना चाहेंगे तो आपको ऐसे तो नहीं देंगे वो, उन्होंने काफ़ी एक्सपेंसिव तरीके से उन्होंने इसको बचाया हुआ है, तो उन्होंने आपके लिए इस पूरे को स्कैन करके रखा हुआ है और आप
लेना चाहें कि जनाब मिसाल के तौर पर अबू हनीफा या अबू यूसुफ साहब ने या मालिक ने जो बुक लिखी अपने हाथ से, प्लीज आप वो दीजिए, तो वो आपको पूरी स्कैंड आपको फ्री में मिल जाएगी, आप कॉपी पेस्ट करें और ले आए, तो ये इस हद तक अवेलेबल है। अब अरबी में कुछ उलूम पैदा हुए, एक अरबी ग्रामर का इर्तिका, यानी अब मसला क्या था कि अजमियों में गलती, अजमी कौन थे कि जो अरब नहीं है, ईरान के हैं, ताजिकिस्तान, सिंध के हैं, इंडिया के हैं या इजिप्ट के भी हैं, तो ये वो लोग थे कि जिन्हें ओरिजिनली अरबी नहीं आती थी, तो अब जब बोलनी उन्होंने शुरू की तो गलतियां की। ये नेचुरल है कि जैसे आप भी अभी आप इंग्लिश अगर सीखते हैं या अरबी सीखते हैं तो गलती करते हैं, ये नेचुरल है। तो उस वक्त फिर कुछ स्कॉलर्स ने ये कोशिश की कि चलें जी ताकि लोगों की गलतियों को मिनिमाइज करें, तो इसमें पहली किताब अबुल अस्वद अद्दौली इन साहब ने ये 69 हिजरी यानी 688 ईस्वी कैलेंडर में उनकी वो फौत हुए, तो उस टाइम से आप अंदाजा कर सकते हैं कि उससे कुछ अर्सा पहले ही उन्होंने ये बुक लिखी होगी ताकि लोगों की गलतियां मिनिमाइज। इसके बाद फिर मुख्तलिफ टाइम में हर स्कॉलर्स ने, बहुत सारे बड़े बड़े स्कॉलर्स के नाम मैं आपके सामने कर रहा हूँ, और नहीं इसके अलावा और भी बहुत से स्कॉलर्स ने ऐसी बुक्स लिखी ताकि लोगों में गलतियां हो। नहवी आलिम, यानी नहव क्या है कि आप एक जो अरबी का जो लफ्ज है इसको सही तरीके से आप इसे बोल रहे हैं, मसलन खलील बिन अहमद फराहिदी सैबविया कसाई अलफरा, ये मुख्तलिफ टाइम के ये बुजुर्ग बड़े मशहूर हुए हैं। इसके अलावा और भी बहुत से स्कॉलर्स हैं जिन्होंने इस पे बुक्स लिखी। अरबी सरफ नहव का इर्तिका, यानी सरफ नहव ये है कि एक तो ये कि आप लफ्ज बिल्कुल ठीक बोले और फिर वो जो कॉन्सेप्ट है उसको भी जरा सही तरीके से आप उसको बयान करें। इसकी एग्जाम्पल आपको गलतियों से होगी, ये आजकल की अरबी के ये अल्फाज आप जब कभी अरबों से मिलेंगे और खासतौर पे इजिप्शियन से मिलेंगे तो उनमें आपको गलतियां आपको नजर आएंगी। मिसाल के तौर पे मैं आपको ये बड़ी दिलचस्प किस्म की एग्जाम्पल्स है। अब मैं जब सऊदी अरब गया तो एक बड़ा अच्छा इसके लिए कुछ वो बड़े जो दिलचस्प एग्जाम्पल के, जब मैं सऊदी अरब गया तो एक वो बिल्डिंग पे लिखा हुआ नाम बानो रामा, मैंने कभी ये इसका क्या लफ्ज क्या है अरबी का, इसमें मतलब क्या है, तो जब वो उसको इंग्लिश में लिखा हुआ देखा तो समझ आ गया कि मुराद है पैनोरामा, तो उसको उन्होंने अरबी में बानोरामा बनाया हुआ था। अच्छा इसी तरह आप किसी भी अरब मुल्क में आप चले जाए तो एयरपोर्ट पे आपको नजर आएगी एक फ्लाइट जो है कराची की, लेकिन एक्चुअली वो कराची होगा। तो इस तरह से वो जाहिर है कि अरबी में हुरूफ कुछ और अंदाज में होते हैं, तो ऐसे इसका रिजल्ट आया। इस तरह एक मैंने देखा ये एक सांदाविश, तो जब फिर इंग्लिश में देखा तो समझ में आई कि सैंडविच मुराद है। अच्छा इजिप्शियंस जो है वो उनका एक ये प्रॉब्लम है कि वो जीम को गाफ के तौर पर बोलते होते हैं, तो अब जैसे एक वो इजिप्शियन ने कुलीग थे तो उन्होंने फरमाया मुझे कि भी ये अंतरूह गमगूम कि भी वो तुम गमगूम में चले जाओ, मैं कह ये गमगूम क्या, खैर मुझे पता चल गया था उनकी लैंग्वेज का, तो फिर वो जमजूम किया तो समझ आ गया कि एक मॉल है तो वहां पे आप ये परचेज कर लें जी, इस तरह उन्होंने बताया। और फिर तो ऐसे लतीफे भी हुए कि स्टार्ट में जैसे एक वो इजिप्शियन ने ऐसे वाजी या हगी, अब मैंने कही कि ये तो बदतमीजी कर रहे, लेकिन फिर वो पाकिस्तानी से पूछा भी इसका मुराद क्या है, तो पता चला कि ये हगी नहीं है बल्कि हाजी साहब मुराद ले रहे हैं आपको, तो वो इस तरह की जाहिर है कि ये गलतियां थी, तो इसके लिए असरफ नहव का इल्म जो है वो डेवलप हुआ। इसकी बुक्स भी आपको मिलेंगी, और अब तो आपको ये है कि इसके लिए आपको ये भी चाहिए ना कि अरबी हरूफ सही तरीके से कोई बोल के भी तो बताए ना आपको, ताकि वो सही आपको पता चले। तो आप ऐसा ऐसा जैसे गूगल ने इस तरह से किया, लेकिन अभी उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन चले आप कुछ और किसी अरब स्कॉलर से ऐसे सुन सकते हैं तो आप अल्फाज जो है ज़रा सही कर सकते हैं। और कुरान मजीद के लिए तो खुद
स्कॉलर्स ऐसे होते हैं कि जो आपको बिल्कुल सही हुरूफ में आपको ऐसे वो बयान कर रहे होते हैं। अच्छा, फन लुगत डिक्शनरी पे बहुत सी बुक्स लिखी गई, जैसे बड़ी मशहूर बुक्स जैसे खलील बिन अहमद फराहिदी साहब ने लिखी है, अबू बकर जुबैदी साहब ने लिखी है, ये 379 हिजरी के जमाने के ये बुजुर्ग हैं, उन्होंने डिक्शनरीज भी तैयार कर ली ताकि अब एक गैर अरब आदमी को अरबी का मतलब तो समझ में आ जाए ना, तो इसकी लिखी गई। फिर मजाजी माने पे जमखशरी एक बड़े स्कॉलर गुजरे 538 हिजरी में, यानी 1143 ईस्वी कैलेंडर में, यानी मजाजी। अब ये मजाजी क्या होता है ये आपको उर्दू में मालूम ही होगा इसका, यानी एक तो होता है ना कि असल माना जो है, यानी मिसाल के तौर पर आप लफ्ज शेर को ले लीजिए, तो शेर से मुराद एक जानवर है कि जो आपके जंगल में होता, लेकिन मजाजी तौर पे भी आप इस्तेमाल करते होते हैं, तो आप अपने किसी भाई या दोस्त को भी आप कह सकते हैं यार तुम तो बिल्कुल शेर हो, यानी मुराद क्या होती है कि भी आप बहुत बहादुर हैं, तो इस तरह से एक इज्जत के तौर पे भी आता है। इसी तरह तंस पे भी ये मजाजी माने इसमें भी आते हैं, तो इसमें आपको पंजाबी में बहुत बड़ी एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगी, उर्दू में भी बहुत सी मिलेंगी आपको, तो उसमें आप जुगत भी अगर देख लें तो वो भी मजाजी माने में चल रही होती। तो ये इस तरह का भी सिलसिला होता, तो अरबी में भी ऐसा ही था, तो इसके लिए जमखशरी ने एक बुक लिखी। अच्छा, उससे पहले स्कॉलर्स जब मिलते जुलते थे तो वो अपने अपने सब स्टूडेंट्स को ऐसे बता रहे होते थे, एक्सप्लेन करते होते थे, तो लेकिन अब जाहिर है कि उस जमाने में तो उन्होंने सीख लिया, तब हमें कैसे पता चलेगा। तो फिर कुछ स्कॉलर जैसे जमखशरी ने एक बहुत अच्छी बुक इस पे बना ली मजाजी माने में, यानी इस लफ्ज में इस मीनिंग पे भी इस्तेमाल होता है, यानी ये मुराद इस तरह के बन गए। कुछ और स्कॉलर्स ने भी लिखी, लेकिन ये जो मशहूर है उनके मैंने नाम लिख दी। अच्छा, अरबी में शायरी ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम से भी पहले ये शायरी ही इनका एक मेन शौक था, और उसकी बड़ी बड़ी शायरी ऐसी होती थी, और आप सुन ही चुके कि उस वक्त तो ये था कि जो बिल्कुल टॉप पे जिनकी शायरी आती थी तो उसको फिर वो काबा शरीफ के ऊपर बिल्कुल वहां पे उसको पेस्ट कर देते थे, ताकि उनकी एक इज्जत के तौर पर एक कि ये सबसे अच्छी क्वालिटी की शायरी है, तो इस तरह के एक ये जौक था। तो वही शायरी फिर और इलाके के यानी गैर अरब लोगों में भी शायरी अरबी में शायरी का शौक आया, तो वो फैलने लगा, और फिर नसर निगारी का सिलसिला भी शुरू हुआ, यानी ये पहले भी था लेकिन बहुत डेवलप नहीं था, कि आप अपनी ये बिल्कुल जैसे आप बुक में लिखते होते हैं या आप अपने आर्टिकल्स आप लिखते हैं, तो बिल्कुल जुमले के साथ साथ आप वो लिख रहे होते हैं, जैसे बुक्स ये अभी कॉमन है, तो ये अरबी में इतना कॉमन नहीं था, लेकिन जब कुरान मजीद बकायदा एक बुक की शक्ल में आई तो फिर लोगों में भी शौक आया और उन्होंने भी बुक्स ऐसी लिखनी शुरू की। फिर फन खिताबत, अब खिताबत क्या थी कि लेक्चर्स, तो ये अरबों का पहला ही जौक था कि इनके बड़े बड़े जो भी अहले इल्म होते थे तो वो इस तरह से लेक्चर्स किया करते थे, तो वही जौक रहा, और फिर ये दूसरे मुल्कों में भी ये जौक पहले ही था, शायरी भी उनकी अपनी अपनी जुबानों में थी, तो इस तरह से ये लेक्चर्स अरबी में भी चला और फिर दीगर जुबानों में भी चला सिलसिला। अच्छा, दीगर जुबानों का इर्तका किया हुआ कि अब ये गैर मुस्लिमों की जो जुबानें थी सरियानी और यूनानी, यानी ग्रीस की जुबान और रोमन एम्पायर की, इसको मुसलमानों में खात्मा भी हुआ। यानी पहले तो स्टार्ट में ये था कि ये गवर्नमेंट के जितने एम्प्लॉयज थे तो वो सरियानी और यूनानी जुबान में ही करते थे, लेकिन बेराखिर अब्दुल मलिक बिन मरवान की जब हुकूमत आई तो इन्होंने फिर ये ऑर्डर दिया कि जनाब आप ये गवर्नमेंट के पूरे डॉक्यूमेंट्स आप अरबी में किया करें। तो जब ये आया तो फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों में इतना जौक भी नहीं रहा कि वो ये इस यूनानी जुबान को रखे, आहिस्ता आहिस्ता फिर वो डिलीट होने लगी। अच्छा, फिर बर्बरी सवाहिली हिंदुस्तानी इन जुबानों में भी अरबाइज होने लगे, यानी क्या हुआ
یعنی آپ اس کے لیے یہ بربری کیا تھی، یہ افریقہ کے قبیلوں کی زبان تھی. سواحلی کہ یہ سواحل، یعنی یہ وہ ایک ایریا کے جہاں پہ سمندر کے ساتھ ساتھ کے ایریا ان کی زبانیں تھیں. اسی طرح انڈیا کی اپنی ہندی تھی، سنسکرت بھی تھی اس زمانے میں. تو ہوا کیا کہ جب مسلمانوں کے ساتھ ان کا معاملہ ہوا تو پھر عربی زبان کے بہت سے الفاظ ہندی زبان کے اندر آ گئے، اور وہی آتے آتے یہ سلسلہ پھر اردو زبان بھی ایسے ہی بنی. اب آ گئے، یعنی ابھی بھی آپ اگر ہندی زبان کو آپ اگر سنیں تو آپ کو آلموسٹ سمجھ میں آتی ہے کہ اردو کی طرح ہی ہے، لیکن تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ اردو میں ایسے الفاظ ہوتے ہیں کہ جو عربی کے زیادہ ہوتے ہیں، اور فارسی کے بھی الفاظ بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو ہندی میں ریلیٹیولی کم ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ کو بات سمجھ میں آ جاتی. اچھا، فارسی کا عروج ہوا، یعنی اصل میں کیا ہوا تھا کہ جب یہ بنو عباس کی حکومت کمزور ہو گئی تو پھر یہ تاجکستان، ازبکستان، افغانستان، اس میں حکومت بہت اسٹیبلش ہو گئی اور مضبوط ہو گئی، اور ایران میں بھی. تو پھر رزلٹ کیا ہوا کہ وہاں ان کی جو فارسی تھی تو وہ بہت کامن ہوئی، اور وہاں سے لے کے ترکی تک اور انڈیا تک یہ پھیلنے لگے، تو فارسی کا عروج بھی رہا. تو جناب یہ عربی زبان میں یہ رزلٹ آیا. تو اس کی سٹڈی تو آپ نے یہ دیکھ لی. اب ہم آگے دیکھتے ہیں کہ جناب کس طرح سے آگے ہم دیکھتے ہیں کہ مزید علوم اور کیا ڈیولپ ہوئے. تو آگے ہم دیکھتے ہیں علوم القرآن، کہ کس طرح سے قرآن مجید کا اور اس سے متعلق کیا علوم بنے، اس کی ہم سٹڈی اب ہم کرتے ہیں. اچھا، اب ہم دیکھتے ہیں علوم القرآن میں کیا کیا علوم حاصل ہوئے. یعنی قرآن تو اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، لیکن انسان نے پھر کیا کیا، یہ اب ہمارا یہ اگلا ٹاپک ہے. تو سب سے پہلا سٹیپ شروع ہوتا ہے علم القراءت. یعنی قراءت کا مطلب کیا ہے؟ کہ صحیح طریقے سے ایک تحریری قرآن اللہ تعالیٰ نے دے دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، اور پھر قراءت یعنی اس کو بول کے پڑھنا. یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی ہوا، اور آپ نے صحابہ کرام کو یہ کیا. اچھا، عربی ان کو چونکہ آتی تھی تو اس لیے ان کے لیے تو کوئی پرابلم نہیں تھی، انہیں تو سمجھ آ جاتی تھی. اچھا، اب اگلا سٹیپ یہ ہوا جسے ہم کہتے ہیں تلفظ کی غلطیوں کا حل، حرکات کرنے کا اہتمام. تو یہ حجاج بن یوسف جب وہ عراق کے گورنر بنے تھے، اور 93 ہجری میں تو ان کی حکومت ختم ہوئی تھی، یعنی اس سے پہلے اراؤنڈ 15-20 سال تک ان کی حکومت رہی تھی عراق میں، تو عراق اور ایران کے ایریے میں. تو انہیں یہ فیل ہوا کہ بھی یہ غلطیاں، ظاہر ہے کہ بہت سے عرب اور عراق جو ہے وہ ایمان لا چکے ہیں، لیکن ان سے غلطیاں ہو رہی ہیں. تو انہوں نے یہ کیا کہ بھی ایسے حرکات ایسی ڈال دی جائے تاکہ غلطی نہ ہو. اس کی ایک ایگزامپل جیسے اب یہ دیکھ لیجئے، یہ لفظ ہے مستحزون، تو اس کی غلطی ایسے ہو جائے گی مستحزون اگر کہہ دے کوئی. تو یہ ظاہر ہے کہ یہ ایک حرف کے اندر یہ غلطی ہو، تو بعض اوقات تو یہ ہوتا ہے کہ لفظ کا مطلب ہی کچھ چینج ہو جاتا ہے. تو اس لیے انہوں نے یہ حروف یعنی زبر، زیر، پیش، یہ حجاج بن یوسف نے یہ آرڈر دیا، اور ان کے پھر کئی اسکالرز نے اسی طرح سے عربی میں حروف شامل کیے. ایک اور اگزامپل آپ دیکھ لیں، یعلمون، اس کا کوئی تعلمون کر لے تو اس کا مطلب چینج ہو جاتا. تو یہ اس لیے یہ ایک اہتمام کیا خود گورنمنٹ کی طرف سے ہی ہے. اچھا، پھر مختلف ممالک میں غلطیوں سے قراتیں یہ ہوئی پیدا. یعنی اب قرآن پاک کی سٹڈی کے اندر یہ ہوا کہ جناب مختلف علاقے میں ظاہر ہے کہ وہ حرف میں کسی نہ کسی سٹائل میں چینج ہو جاتی ہے نا. جیسے میں نے ابھی آپ کو ایگزامپل دی کہ جیسے ایجپشنز جو ہے وہ جیم کو گاف بول لیتے، تو اسی طرح کی اور علاقے کے لوگ اسی طرح ہی ہوتے. تو آپ ایون یورپ کی آپ اگر زبانوں کو دیکھیں تو وہ آپ انگلش میں تو کسی اور طرح ہوگا، لیکن آپ اگر جرمن میں دیکھ لیں تو کسی اور زبان میں ہوگا. اچھا، خود پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیجئے کہ جو لفظ جو ہے وہ اردو میں ہوتا ہے لیکن پنجابی میں کچھ اور ہو جاتا. اسی طرح انڈیا کے اندر بھی ایسے ہی آپ کو نظر آئیں گے فرق جو ہے، کہ ایک ہی لفظ کو اور سٹائل میں
जब कहते हैं तो उससे फिर रिजल्ट आता है। तो फिर कराते आमा ये ज्यादा एहतमाम किया गया, यानी कुरान मजीद की हद तक गलती ना हो। तो उसके लिए फिर पूरी दुनिया के अंदर एक ही स्टैंडर्ड तरीके से ही ये हुरूफ सही तरीके से बयान करने के लिए करात कराते आमा ये आम हुआ। यानी उसमें क्या हुआ कि कई स्कॉलर जो अरब हैं वो पढ़ाते थे उसे कि ऐसे पढ़ना है, इस लफ्ज को ऐसे बोलना। अच्छा, फिर उसका एहतमाम करते थे, अगले की ट्रेनिंग भी कर दी स्टूडेंट की। अब स्टूडेंट अपने इलाके में चला गया, उन्होंने फिर इसी तरह करना है। तो अभी भी आप देखते हैं कि आपके पास मस्जिद में कारी साहब होते हैं जो बिल्कुल सही तरीके से अल्फाज वो बयान कर रहे होते हैं। तो वही अब बच्चों को आप पढ़ा रहे होते हैं कि जनाब बेटा इसको ऐसे कहना है आपने। अब जाहिर है कि वरना और जुबान के भी उनके असरात तो होते हैं, लेकिन मिनिमाइज करने की एक ये कोशिश की गई। अच्छा, दूसरा एक तो इल्म ये था, कुरान मजीद की जुबानों बयान पर काम किया। पहले पढ़ चुके हैं कि लगात लुगत यानी लैंग्वेज, फिर अरबी ग्रामर और डिक्शनरीज, इस पे बुक्स लिखी गई। फिर दौरे जाहिली शायरी और खतबात की किताबें भी जिन जिन लोगों को पहुंची तो उन्होंने फिर ये पूरी किताबों की शक्ल में बताया कि जनाब शायरी ये है, और उसके अंदर जो भी शायर ने जो जो भी अपनी शायरी जैसे की है तो वैसे ही उन्होंने लिख के कर दिया। और इसी तरह जिन जिन पुराने जमाने के जो जाहिलियत के जमाने के जिन लोगों ने लेक्चर्स किए थे तो उनको जो जो भी अभी तक महफूज था तो वैसे ही फिर किताबों की शक्ल में कर लिया। फिर इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात, जैसे आपका ये जो खुतबा है हज का, के आखिरी हज पे जो आपने खुतबा था तो वो इतना बड़ी तादाद में आया कि सबको याद हो गया और वो एज इट इज ही आपको नजर आएगा। फिर इसी तरह कई सहाबाए किराम के भी कुछ लेक्चर्स हैं तो उसको भी इसी तरह से रिकॉर्ड किया गया। एक ये हुआ मामला। फिर इल्म तफसीर का सिलसिला शुरू हुआ। अब तफसीर क्या है? एक्सप्लेनेशन। कुरान में अगर कोई चीज आई है उसको एक्सप्लेन करने की जरूरत महसूस हुई है, या स्टूडेंट ने कोई समझ नहीं आई उसने क्वेश्चन कर दिया तो वहां से ही आई, तो फिर ये तारीखी बैकग्राउंड भी एक इम्पॉर्टेंट है। अब मिसाल के तौर पर कुरान मजीद में आप अगर स्टडी करें तो पता चलता है, जैसे सूरह तौबा के अंदर ये आता है कि जनाब ये इसमें अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया था अरबों को, तो वो क्या है, कैसा हुआ, क्या वाकया हुआ, ये आपको जरूरत होगी। इसी तरह जंगे बदर का अगर जिक्र आ रहा है, या उससे पुराने अंबिया कराम का जिक्र है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आ रहा है, या यूसुफ अलैहिस्सलाम का, या मूसा अलैहिस्सलाम का, या इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, या उनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम का कोई जिक्र आ रहा है तो आपको हिस्ट्री का दिन में आएगा ना कि ये कैसे हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ। तो वो उस पर भी फिर जो इल्म जैसा स्कॉलर्स को पता चला, उनको कहाँ से पता चला, उसके लिए जाहिर है कि पुराने अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के लिए उन्होंने स्पेशली ज्यूज और क्रिश्चियन स्कॉलर से पूछा, तो तब उसको उन्होंने नोट करके लिख कर दिया कि जनाब बाइबल में इस तरह से है वाक्य। अच्छा, कोई और इसके अलावा कोई अगर उनको खुद अरबों के अंदर वो पहले ही मौजूद था तो इसको भी उन्होंने रिकॉर्ड करना शुरू किया। अच्छा, अब उसमें तफसीर में ये भी आता है कि जनाब ये सूरत किस टाइम पे आई और क्या वाकया हुआ, तो वो भी है कि आप अगर किसी भी तफसीर को पढ़े तो उसमें लिखा होगा पूरा बैकग्राउंड के जनाब ये हुआ। फिर अबारत की वजाहत कि जनाब ये अबारत, ये जो अरबी में जो लफ्ज या कुछ जुमला लिखा है इसका मतलब क्या, इसकी जरूरत आई तो तफसीर बनी। अल्फाज के माने कि इस लफ्ज में ये आया तो इसमें, अच्छा अब आपने डिक्शनरी में देख लिया तो उसमें कोई हो सकता है कि एक लफ्ज के कोई तीन चार मीनिंग उसके होते, तो भाई यहाँ पे कौन सा लफ्ज यहाँ पे होगा, तो उसके लिए स्कॉलर्स ने अपनी तफसीर में लिखा। फिर इसी तरह स्टूडेंट्स के जहन में जो क्वेश्चन आए तो उनके आंसर हुए, तो ये होते होते फिर ये तफसीर की बुक्स बननी शुरू हुई। सहाबा कराम और ताबईन जो स्कॉलर्स थे उन्होंने भी अपने स्टूडेंट्स को जैसे पढ़ाया था, तो फिर तफसीर रिवायात का फॉर्मेट जो आया। अब ये रिवायत क्या है? रिवायत का मतलब ये कि एक तो मतन है। मतन क्या है कि ये जो बात है कि जो एक साहबी ने किए कि मसलन सूरतुन्निसा में हुक्म ये है कि, अब पूरी बात, लेकिन
इसके साथ साथ फिर ये भी आया कि जनाब ये कौन स्कॉलर ने ये बात फरमाई है, तो ये पता चला, देखिए ये आपके सामने रेड कलर में जो नाम आ रहे हैं सबसे आखिर में अब्दुल्ला बिन अमर रदियल्लाहु अन्हुमा, ये साबी स्कॉलर है, उन्होंने ये इसमें बयान किया, तो जनाब उनका नाम है। लेकिन अब ये भी सवाल आएगा ना कि जनाब वो वहां से लेके हमारे तक कैसे पहुंची बात, भी किस किस बंदे से आई। तो देखिए कि असल में ये सबके नाम है जो रेड कलर में आपको नजर आ रहे हैं। तो अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु अन्हुमा से सीखा है यूसुफ बिन माहक साहब ने, यूसुफ साहब से सीखा है वलीद बिन अब्दुल्ला ने। अब वलीद साहब उस्ताद बने तो उनके शागिर्द बने उबैदुल्ला बिन अलखनस। अच्छा उनसे कहां पहुंचा, तो वो चीज याहिया ने सीखी, याहिया ने बयान की। अच्छा याहिया उस्ताद बने तो उनसे अबू बकर बिन शीबा, उन्होंने ये बयान किया। और फिर उनसे किसने सीखा, मसदद उन साहब ने सीखा। तो उनसे होते होते फिर अबू दाऊद साहब जो है वो स्कॉलर है, उन्होंने ये जनाब किया, तो उन्होंने अपनी बुक लिख दी कि जिसको सुनन अबी दाऊद कहते हैं, तो उसमें उन्होंने ये पूरी एक कहानी बयान कर दी कि जनाब कहाँ कहाँ से होती होती ये इंफॉर्मेशन मुझ तक आई है, और फिर पूरी बात आ गई कि बात क्या। तो देखिए कि असल फॉर्मेट यही कॉमन हुआ कि जनाब कहाँ से लेके कहाँ तक, कहाँ कहाँ से ये, किस रास्ते से ये पूरी इंफॉर्मेशन हम तक आई है। तो तफसीर में इस तरह से रिवायात होने लगी, और इसके लिए तमाम रिवायत की एक इंसाइक्लोपीडिया ये एक स्कॉलर इब्ने जरीर तिबरी, वो साहब 310 हिजरी में फौत हुए, 923 ईस्वी कैलेंडर में, तो यानी उससे कुछ अर्सा पहले ही उन्होंने ये बुक लिखी होगी कि उनको जितनी भी रिवायात, यानी इस साहबी ने ये बात ऐसे बयान किया, इस ताबेई स्कॉलर ने ऐसे बयान किया, उस सब को उन्होंने नोट करके एक पूरी डिक्शनरी बना ली उन्होंने। तो ये आपके सामने आ गई, वो एक तरह की पूरी लाइब्रेरी बन गई उनकी, उन्होंने जो बुक लिखी। अच्छा फिर फिकही तफसीर भी हुई, यानी फिका भी अब पे आगे मैं बात करता हूँ कि फिका असल ये था कि आपके जहन में जो सवाल आए किसी दीनी हुक्म के बारे में, तो इससे फिका का इल्म जो है वो डेवलप हुआ। तो उसमें फिर आया कि अच्छा जनाब इसमें ये बात ऐसे और ऐसे, इसका मतलब ये है, इसमें ये चीज़ है। मसलन जैसे कुरान मजीद में हुक्म आया कि अभी आप नमाज पढ़े, तब नमाज कैसे पढ़े, तो उसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकली करके दिखाया, और फिर सहाबा किराम ने भी वैसे ही पढ़ी, उसके ताबईन ने वैसे ही पढ़ी, वो पढ़ती पढ़ती चली आ रही। अच्छा उसमें अगर कोई क्वेश्चन आ गया कि अच्छा जनाब इसमें कैसे करना है, तो फिर उस पर किसी न किसी साहबी या किसी ताबई किसी स्कॉलर की कोई बात आई है, तो वो भी रिकॉर्ड में आ गई, तो ये भी तफासीर के अंदर वो आ गया। अब जब ये इल्म डेवलप हुआ तो फिर एक अगला इशू आया कि उसूल तफसीर, यानी तफसीर अगर हम लिख रहे हैं एक्सप्लेनेशन और ये पूरी रवायात को लिख रहे हैं तो कैसे लिखे। तो फिर लोगों को ये समझ में आई कि जनाब एक तो ये हम ये देख लें कि तफसीर बिर्राय पर तनकीद हुई है, यानी तफसीर बिर्राय क्या है, राय का मतलब ये है कि एक आदमी ने जैसे समझाया वैसे बयान कर दिया, तो इस पर आया कि भी इसको तनकीद करो, रिसर्च करो, देखो कि और स्कॉलर्स ने कैसे समझा। अब ये तो नहीं कि एक आदमी जो है इस तरह समझ रहा है और बाकी सारे और तरह से कर रहे हैं, तो ये तो फिर इसका मतलब है उनकी गलती हो सकती है। इसमें एक इशू क्या हुआ कि एक फलसफा और इल्मुल कलाम, ये अब हम इसकी आगे जाके मैं डिस्कस करूंगा कि ये कैसे फलसफे आए, कि इसके अंदर आइडियाज को कुरान मजीद में वजाहत करने की जिन स्कॉलर्स ने की तो उनसे क्या गलतियां हुई, उसके एक एग्जाम्पल से आपको ये वाजे हो जाएगा कि जैसे फलसफे में ये कुरान पाक में जिक्र आता है ना आसमान के बारे में और जमीन के बारे में, तो अब कुछ स्कॉलर्स को ये आया कि भी अच्छा ये जमीन में क्या है, तो अब उसके जो ग्रीस के स्कॉलर्स ने जो जो भी गौर किया था जमीन के बारे में, तो उनको उनसे जब ये पढ़ा पता चला कि जनाब जमीन के अंदर भी जमीन की एक पूरी वो दुनिया है, तो उसके अंदर उन्होंने फिर नाम टाइटल रख दिए कि जनाब अगर 100
मीटर नीचे ये है, उससे नीचे ये है, उससे नीचे ये, एक पूरा, आप जाहिर है ये कोई साइंस तो नहीं थी उस जमाने में ऐसी कि वो पूरा अंदर से रिसर्च करते। तो स्कॉलर जो ग्रीस के जो स्कॉलर्स थे उन्होंने जैसे सोचा वैसे फिर मुफस्सिरीन ने भी वैसे लिख दिया। या आसमान के अंदर क्या है, तो आसमान में कुरान पाक में ये आया ना कि ये सात आसमान। अच्छा आसमान क्या है, उसमें क्या होता है, फलसफी जो यूनानी या ईरानी फलसफी ने जो सोचा कि अच्छा जनाब सितारे में ये हुआ, उसमें ये होता है मामला, वहां से ये आता है तो हम पे ये असरात होते हैं, तो इस तरह का ये फलसफा था। इसके लिए कोई कंफर्म, कोई गारंटी कुछ भी नहीं थी, तो बस इसी तरह की बातें मुफस्सिरीन को भी आ गई। तो ये जाहिर है कि उस पे फिर तनकीद होती है कि दूसरे स्कॉलर ने देखा कि नहीं जनाब ये इन्होंने इरशाद फरमाया, इसका कुरान में ये मतलब नहीं है, इसका ये मतलब है, तो इस तरह का आया। फिर एक और इशू सामने आया जिसको जाली रिवायात कहते हैं। अब जैसे मिसाल के तौर पर मैंने एक ये रिवायत की एक एग्जाम्पल आपके सामने रखी, तो इसमें लोगों के नाम लिखे और बात है, तो वो बात अगर नामाकूल है तो फिर ये तनकीद का सिलसिला हुआ कि ये जनाब कोई फिरका वराना फलसफे पे किसी ने ये बात की, उसने एक फिरका बयान किया और उसके लिहाज से अपना जो फलसफा है वो उन्होंने बयान कर दिया, तो ये असल बात है, तो कुरान का ये मतलब नहीं। इस तरह के तनकीद का सिलसिला भी आया। और फिर जाली रवायात पर ज्यादा उरूज से आया है जिसको हम उलूमुल हदीस कहते हैं। अब हम इसकी स्टडी करने लगे कि क्या हुआ था, ये एक बड़ा अहम इशू आपके सामने आएगा। यानी आप ये देखिए कि क्या है कि ये बहुत सी जाली रिवायतें लोगों में आम हो गई थी, फैल गई थी, और क्यों हुई थी, आइए अब हम इसकी बात करते हैं। तो बहरहाल तफसीर के अंदर जो जाली रिवायतें हैं, तो इसकी रिसर्च में भी जरूरत महसूस हुई कि जनाब ये बात कोई रिलायबल नहीं है, कोई माकूल बात नहीं, तो इस तरह से आपको मिलेगा। तो आप ये इब्ने जरीर तिबरी की अगर बुक को देखें तो वो एक पूरी बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, उसको पढ़ें तो इसमें आपको कुछ माकूल बातें भी मिलेंगी, कुछ ना माकूल भी मिलेंगी। तो असल में ये जाली रिवायात भी उसके अंदर शामिल हो जाती असल ये। तो तब फिर ये उलूमुल हदीस का जो इल्म है इसका इर्तका ऐसे हुआ। अब हम देखते हैं कि ये क्या, सबसे पहले तो देखिए कि सुन्नत नबी के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्लाह ताला के इरशादात थे इसको तवातर से तमाम ममालिक में अमलन ट्रेनिंग करके दिखा दिया। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया नमाज पढ़ें, तो ये अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का ही तरीका था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल वैसे तरीके से किया और सहाबाए कराम को बताया कि भी आपने ऐसे ही नमाज पढ़नी, तो उन्होंने भी प्रैक्टिकली देखा तो उन्होंने भी वैसे पढ़ी। अब वो मुख्तलिफ मुल्कों में पहुंचे और जो जो भी ईमान लाए उनको वैसे ही प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी है, तो आप उसकी एग्जांपल आप ये देख सकते हैं कि जनाब आप अगर किसी भी मुल्क में चले जाएं, चाहे आप अमेरिका से लेके आप इंडोनेशिया तक चले जाएं, किसी भी दुनिया में जाए नमाज ऐसी पढ़ी जाती। तो ये सुन्नत नबवी है, यानी असल में ये अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। हज एक ही तरीके से होता है, आप किसी भी जमाने के, आप किसी भी बुक को पढ़ लें, आपसे कोई 1000 साल पुरानी बुक में पढ़ लें या कोई 1200 साल पुरानी बुक में पढ़ लें, तो सेम हज का तरीका वही है जैसे आज भी आपको नजर आता है। जक़ात का भी यही तरीका है। तो ये तो सुन्नत नबी, ऐसे ही सुन्नत में कुछ हमें पाक रहने के लिए कुछ तरीके बताए गए कि भी आपने वुजू ऐसे करना है, आपने गुसल ऐसे करना है। तब आप देखें पूरी दुनिया में तरीका एक ही है, और फिर जमीन और अपने जिस्म के अंदर कुछ हिस्सा आप साफ करते रहते हैं, अपने बाल आप साफ करते होते हैं, तो उसका भी एक ही तरीका है, इसमें कोई खास इख्तलाफ नहीं। अब एक तो ये चीज थी, लेकिन अब ये भी आया तदवीन हदीस। यानी अब हदीस क्या है, हदीस ये थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इरशाद फरमाया या आपने कोई प्रैक्टिकली अमल किया, तो इसको किसी साहब ने नोट कर लिया, किसी साहबी ने, उन्होंने बयान कर दिया, तो ये एक हदीस है। तो अब हदीस का ये जो सिलसिला है ये पहली सदी में आप देखिए क्या हुआ कि सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने एक तो ये किया कि उन्होंने जो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे देखा, सुना,
समझा, इसको जैसे बयान किया। तो ये इस पे कुछ स्कॉलर्स तो ऐसे हैं कि जिन्होंने बकायदा डायरीज बनाई थी, तो रवायात में ये पता चलता है कि 50 साहबा थे और 87 ताबेईन थे कि जिन्होंने बकायदा लिख कर नोट कर लिया था। लेकिन अरबों का ओवरऑल ये था कि वो ज्यादातर लिखते नहीं थे, लेकिन चले जिन्होंने लिखा उन्होंने नोट कर लिया, जिन्होंने वैसे याद कर लिया कि अरबों की ज्यादातर एक अपनी जो उनकी आप कह लें कि मेमोरी उनकी अच्छी थी, तो इसलिए उनको याद रहता था, वो बयान करते रहते थे। तो वो है सिलसिला। लेकिन ज्यादातर उन साहबा ने ज्यादा अहादीस वो किए कि जिन्होंने बकायदा लिख दी, जैसे अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला ने, इस तरह सैयदा आयशा रदी अल्लाह तआला ने, वैसे जहनी तौर पे बहुत उनको याद था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे मामला किया, तो उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को एक्सप्लेन करती रही, बताती रही सिचुएशन। इसके बाद फिर उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की हुकूमत जब बनी है 98-101 हिजरी में, तो उन्होंने एक ये स्पेशल कई स्कॉलर्स को ये कहा कि जनाब अब ये अहदीस कहीं ऐसा ना हो कि वो सारी डिलीट हो जाए, तो आप ये इसको लिख लें, लिख के बकायदा बुक्स की शक्ल में कर लें। अब अरबों के पास जाहिर है कि जैसे कागज आम नहीं था, उसके लिए चाइना से ये इंपोर्ट करते थे, लेकिन फिर उन्होंने ये किया कि चलो जनाब वो परचेज करके और लिखना शुरू किया। तो अब ये बड़े स्कॉलर्स जैसे शाबी, मकहूल, जोहरा और अबू बकर हजम रहमतुल्लाह, ये ताबईन स्कॉलर्स हैं और इनकी वफात का टाइम भी मैंने नोट कर लिया। तो ये उस जमाने के बड़े स्कॉलर से इन्होंने बकायदा हदीस पे लिखा, काम किया। अच्छा लिख ली, चले अभी तक तो वो डायरी की शक्ल में थी और वो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में वो आ गए डॉक्यूमेंट्स कि ऐसी हदीस है, लेकिन फिर भी लोग जुबान से ही बोल रहे थे अभी तक, क्योंकि जाहिर है कि वजह क्या थी कि अभी वो बकायदा उस तरह से बुक्स का सिलसिला नहीं हुआ था। फिर दूसरी सदी आई, तब अहदीस का मजमुआ ऐसा बनना शुरू हुआ, तो 251 स्कॉलर्स हैं जिन्होंने इस पे बुक्स लिखी। और आपको याद होगा कि 134 हिजरी में वो एक बड़ा इंफॉर्मेशन एज शुरू हुई थी कि जब मुसलमानों को कागज आना शुरू हुआ था और फिर फैक्ट्रीज बनी और फिर हर स्कॉलर को बहुत सस्ता कागज मिलना शुरू हुआ, तो ये बिल्कुल वैसा ही एक इनकलाब था कि जैसा आजकल कंप्यूटर्स आम हो गए कि आपके इवन मोबाइल के अंदर भी कंप्यूटर मौजूद होता है, यहां तक आ गया। तो ऐसा उस जमाने में हुआ कि कागज मिल गए तो लोगों ने लिखनी शुरू की। अच्छा अब इसमें एक मुअज्जम, यानी मुअज्जम क्या था कि ये ऐसी बुक्स का एक फॉर्मेट था जिसमें उस्ताद के नाम से वो किया। मिसाल के तौर पर एक स्कॉलर ने फर्ज करने कि ये शोबा से उन्होंने कुछ सीखा, तो शोबा के नाम पे उन्होंने जितनी ही रिवायतें वो की हैं तो उसकी एक कुछ आप कह लें कि एक बाब ऐसे बना लिया। मकहूल से जो कुछ सीखा तो जनाब उसकी एक डिक्शनरी एक पूरी बकायदा बना दी, ये रिवायत है, ये रिवायत है, ये है। तो एक फॉर्मेट ये बना। दूसरा फॉर्मेट मसनद, जिसमें यह था कि फॉर्मेट सहाबी के नाम पे कि मसलन अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला से जितनी रवायत हमें मिली है तो उनके नाम पे उन्होंने सारी रवायत लिख ली। उमर रदी अल्लाह तआला से जो सीखी है उनके नाम से एक पूरा बाब बना लिया। इसी तरह उस्मान रदी अल्लाह तआला से जो किया उस पर एक बाब बन गया, एक चैप्टर बन गया। इस तरह अली रदी अल्लाह तआला से जो कुछ सीखा वो आ गया। इस तरह अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा से जो कुछ उन्होंने सीखा तो उनकी एक पूरा चैप्टर बन गया, ऐसे बुक्स लिखने। अच्छा फिर कुछ स्कॉलर्स ने यह काम किया कि फिकी फॉर्मेट में, यानी फिकी फॉर्मेट क्या है कि जिसमें आपके जहन में दीन से मुतल्लिक जो सवालात आते हैं तो इसके लिए उन्होंने अलग अलग चैप्टर्स बनाने शुरू किए, जैसे मौजू के लिहाज से अबवाब, यानी अलग अलग चैप्टर का एक टॉपिक रखा, जैसे ईमानियात यानी ईमान के बारे में ये हुक्म है, शरीयत, शरीयत के अंदर कई चैप्टर होंगे कि नमाज
का चैप्टर, उसके अंदर सारी हदीस आपको मिल जाए। अच्छा, ज़कात है तो ज़कात के अहकाम सारे मिल जाएंगे, हज से मुतल्लिक है तो वो पूरी रवायात मिल जाएंगी। अच्छा, पेश गोइयाँ कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बताया कि जनाब मुस्तकबिल में कुछ ऐसे वाक़यात होंगे, जैसे खुद कुरान मजीद में भी आप पढ़ चुके हैं कि जैसे अल्लाह ताला ने ये बताया कि जनाब कि फिर एक ऐसा टाइम आएगा कि जब याजूज माजूज खोल दिए जाएंगे, कि असल में वो सुपर पावर बन जाएंगे। वो प्रैक्टिकली भी हो गया, जैसे मैंने पिछले लेक्चर में अर्ज किया था कि 250 हिजरी से ही जो ताजकस्तान अजबकस्तान के लोग थे, ये याजूज माजूज नस्ल के थे कि जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस रहमतुल्लाह अलैह उनकी नस्ल थे, तो उनकी हुकूमत बन गई थी मुसलमानों के यहाँ। और फिर उसके बाद स्टेप बाय स्टेप फिर अलग अलग हुकूमतें बनती चली गई। तो ये एग्जाम्पल है पेशगोइयों की। तो इसके लिए एक एग्जाम्पल के तौर पर इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह बड़े स्कॉलर 179 हिजरी में वफात हुए हैं, 796 ईस्वी कैलेंडर में। तो उनकी किताब अल मौता बहुत मशहूर बुक है, आपको इवन गूगल पे भी आप सर्च करें आपको पूरी मिल जाएगी, उसके तर्जमे भी मिल जाएंगे। तो उसमें आपको इसी फॉर्मेट में आपको अलग अलग अहदीस इकट्ठी मिल जाएंगी। उससे अब तीसरी सदी शुरू हुई। अच्छा, ये आपको याद होगा कि कैलेंडर के अंदर आप ऐसे नोट करते होते कि तीसरी सदी का मतलब होगा कि 201 to 300 हिजरी तक ये तीसरी सदी होगी, और दूसरी सदी थी 101 से 200 हिजरी, ये दूसरी सदी है, और पहली सदी है 1 to 100 तक की जो है वो पहली सदी थी, ऐसे था। इसलिए वो याद कीजिएगा, तीसरी सदी से आप वो 300 नहीं ज्यूम कीजिएगा कि 301 या 302, वो नहीं, बल्कि तीसरी सदी होगी कि जिसमें 201 से लेकर 300 तक का जो टाइम है। तब ये देखिए कि मुख्तलिफ किताबों का इकट्ठा करने का एक कंसोलिडेशन का सिलसिला, जिसमें एक बड़ा काम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े स्कॉलर ने जो 241 हिजरी में फौत हुए, तो उन्होंने बहुत डिटेल से, अब ये रिवायत पे आता है कुछ, यानी उसकी कई कॉपीज हैं उसकी, तो कुछ में तो 30,000 अहदीस मिलती हैं और कुछ ऐसी हैं जिसमें 55,000 अहदीस मिलती हैं, यानी बहुत डेप्थ से लंबा काम जो है अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने किया। ये देखिए उनकी ये पुराने फॉर्मेट पे ये एक ये 879 ईस्वी कैलेंडर में, यानी 266 हिजरी में, यानी अभी अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह जब फौत हुए तो उसके 15 साल बाद ही ये उन्हीं की बुक को ऐसे लिखा गया। तब ये देखिए इतनी रिवायत है, बहुत बड़ी, इसका मैंने लिंक भी आपको दे दिया, आप देख भी सकते हैं इसकी डिटेल को। तब ये देखिए कि इतना कदीम नुस्खा जो है, अब ये बताया जाता है कि अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के अपने बेटे उन्होंने ये पूरा किया हुआ था, असल में उनके वालिद साहब नहीं जो जो अहदीस इकट्ठी की थी बुक लिखी थी, तो वो उसी फॉर्मेट में, शायद हो सकता है कोई अच्छे फॉर्मेट में उनके बेटे ने कर दी। तो ये इस तरह से एक तो ये मिल गया। अच्छा, दूसरा स्टेप वो भी आया कि जाली अहदीस बहुत सारी आ गई थी, तब इनकी जांच पड़ताल की जरूरत पड़ी। इसके लिए सबसे बड़ा अच्छी क्वालिटी का जो काम है वो दो स्कॉलर्स ने बहुत अच्छा किया है, मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी, जिनको आप इमाम बुखारी कहते हैं, 256 हिजरी में वफात हुए, तो इसका मतलब ये है कि अराउंड कोई 30-40 साल तक वो ये काम करते रहे। और दूसरे मुस्लिम नेशापुरी, वो भी उसी टाइम के हैं, वो 261 हिजरी में फौत हुए। तो ये दोनों स्कॉलर्स का बहुत अच्छा काम है, यानी अब वो इमाम बुखारी जो है उनका तो मामला ये रहा कि उन्होंने पूरी जिंदगी इसी काम में लगाई, और उसके लिए
अब रिसर्च कैसे किया, मैं आपके सामने अर्ज करता हूँ कि कैसे किस तरीके से किया, कि हर हर शहरों में जा जा के उन्होंने सर्च किया, एक एक हदीस ली, चेक किया इसके कौन कौन स्कॉलर्स थे जिनके जरिए से ये हदीस हम तक पहुंची है, और वो साहब का रिलायबल थे कि नहीं थे, ये सारे सवालात को लेने के लिए पूरी उम्र लगाई है। और लगाने के लिए फिर उन्होंने ये काम किया कि खुद शादी नहीं की, फिर फौत भी हो गए वो। और होते होते फिर जब इनकी ये पूरी रिसर्च हुई थी, तो इन्होंने जब ये ज़ाहिर है कि बुक्स तो कई फॉर्मेट में वो बनाते रहे, फिर उसे बिल्कुल फाइनल फॉर्मेट में हैं मदीना मुनवरा में आके मस्जिद नबवी में बैठ के उन्होंने ये पूरी लिख ली, जो आज आपके पास मौजूद है, जिसे सही बुखारी कहते हैं। इसी तरह सही मुस्लिम, ये कहते हैं मुस्लिम साहब ने चलो ये किया खुद शादियाँ, शादी तो कर ली होगी उन्होंने तो, लेकिन सफ़र करते रहे और जा के लेते रहे। अच्छा, अब ये दोनों बुजुर्ग एक ही इलाके के हैं, कि अब ये बुखारा ये आपका उज़्बेकिस्तान में, और मुस्लिम नेशापुर, तो नेशापुर जो है ये बिल्कुल आपको ताजिकिस्तान में, तुर्कमानिस्तान के एरिए में आपको ये मिलेगा ये, और इनकी कब्रें भी वहाँ पे मौजूद है। इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि कितनी रिसर्च की, इसको मैं मजीद आपके सामने अर्ज करता हूँ कि कैसी हुई। अच्छा, कुछ और स्कॉलर्स जैसे मशहूर हुए, उन्होंने एक मुश्तमल मजमुआ सनन जिन्हें कहते हैं, तो ये तर्मजी साहब है, अबू दाऊद है, निसाई हैं, इब्ने माजा है, तो इनका टाइम भी ऑलमोस्ट वही है, यानी ठीक है थोड़ा सा फर्क है तो उसके साथ साथ वो है, लेकिन उन्होंने भी बुक्स लिखी, लेकिन उनकी क्वालिटी उतनी नहीं रही कि उन्होंने बिल्कुल रिलायबल हदीस को ही लिखा और बाकी सबको डिलीट किया हो, तो उन्होंने डिलीट नहीं किया, बल्कि जो जाली रिवायात हैं वो भी हैं और कोई रिलायबल हैं वो भी हैं। अब रिलायबल कैसे हैं तो इसको हम आगे बयान करते हैं। अच्छा, अब देखिए कि अब ये तदवीन है हदीस, यानी तदवीन का मतलब उसको रिकॉर्ड करना, ये काम था। अब करते करते हदीस की नौइयत ये मैं अर्ज कर दूं, यानी एक तो ये मुस्तदरक और मुस्तखरज, ये क्या थी कि ये वो हदीस जो पहली किताबों में नहीं लिखी गई मगर इन हदीस की क्वालिटी काबिल एतमाद हो, यानी ऐसी हदीस के जो पुरानी किताबें, जैसे जिनके नाम मैंने आपको किया कि बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, अबू दाऊद, नसाई, इब्ने माजा, या उनसे पहले आप इमाम मालिक ले लें या अहमद बिन हम्बल कह लें रहमतुल्लाह अलैह, तो उन सब की बुक्स हैं, लेकिन उनकी जैसी क्वालिटी उन्होंने रखी थी उसकी है, लेकिन वहाँ पे नहीं है, तो ये भी मजीद किताबें लिखी गई कुछ और स्कॉलर्स ने की। उसके लिए आप ये 100 से जायद मुस्तदरक और मुस्तखरज किताबें आपको मिलेंगी, जैसे अगली नस्ल में ये हाकिम नेशापुरी, तबरानी, दार कतनी, बहकी, इब्ने जूजी, तो ये मुख्तलिफ स्कॉलर्स हैं। तो ये अब देखें कि कोई तो 360 हिजरी में फौत हुए हैं, कोई 385 में है, 458 में भी हैं, 405 हिजरी में भी फौत हुए हैं, 597 वाले भी हैं, तो इस तरह के मुख्तलिफ स्कॉलर्स ने अपने अपने टाइम में भी किताबें लिखी। फिर फनी रिसर्च को छोड़कर किताबें भी लिखी गई कि जिसमें कोई इतना रिसर्च नहीं की, लेकिन चलो लिख ली, जिसने हसन सनानी लाहौरी, ये लाहौर के स्कॉलर थे, तो ये 650 हिजरी में फौत हुए। तो उनके फौत होने से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि उनके फौत होने से आप कोई 40-50 ईयर्स आप उससे पीछे कर लें कि तब ये लिख रहे थे, ये काम कर रहे थे, करते करते बीच में कहीं लिखी होगी उन्होंने, तो ये टाइम का में अंदाज़ा हो जाता। अच्छा, अब ये मेन स्ट्रीम मुसलमानों के स्कॉलर्स की बात की। अच्छा, अब शिया हज़रात के स्कॉलर्स में भी उनके यहाँ भी लिखी गई, उनके भी मैं उनका भी कर देता हूँ कि अहले तशय्यो और अहले सुन्नत में मजहबी अमल में कोई फ़र्क नहीं था, क्योंकि आप शिया हज़रात की रिसर्च में आप पढ़ चुके हैं उनकी हिस्ट्री में कि तकिया का उसूल उनके यहाँ था। तकिया का मतलब यह था कि जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू अगर इख्तलाफ है तो तब भी वो बयान नहीं करते, इसको तकिया कहते हैं। और इमामिया का उनके यहाँ तसव्वुर यह था कि जनाब जब नबूवत ख़त्म हुई है तो उसके बाद भी इमाम जो है वो अल्लाह ताला सेलेक्ट करते हैं और वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की नस्ल से ही आते हैं,
उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू था। तो इससे फिर उन्होंने ये तय किया कि जनाब ये साहब इमाम है, और उनकी फिर जो इरशाद आते हैं उसको भी वो दीनी हुक्म समझते थे। तो उनके जो अहदीस के कुछ बड़े स्कॉलर गुजरे हैं, इनकी इसको उसूल अरबा कहते हैं, इन चार बड़ी बुक्स जो कि तीन बड़े स्कॉलर्स ने लिखी हैं, जिसमें मोहम्मद बिन याकूब अल कुलैनी, ये 398 हिजरी में फौत हुए, शेख सुदूक 381 हिजरी के हैं, और मोहम्मद बिन हसन तूसा या तूसी 460 हिजरी में वो फौत हुए। तो उस टाइम में उन्होंने ये बुक्स लिखी हैं, और बुक्स मैंने अर्ज किया कि उनके फौत होने से हमें अंदाजा हो जाता है कि अराउंड कोई 10-15-20 साल पहले के टाइम में उन्होंने ये बुक्स लिखी होंगी। तो ये उनकी ये टाइम है। अच्छा, उसमें असल में ये था कि जो शिया हजरात हैं, इनकी हुकूमत उस टाइम में बन गई थी ईरान और इराक में, तो इसलिए उनके स्कॉलर्स की बुक्स ज्यादा वो कॉमन हो गई, वरना उससे पहले वो लिखते थे लेकिन वो जाहिर है कि वो बिल्कुल आम नहीं करते थे, यानी आम पब्लिक में वो अवेलेबल नहीं होती थी। तो लेकिन अब आ गई कि इसलिए कि उनकी हुकूमत बन गई थी। और सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट उनकी जो अहम बुक है नहजुल बलागा, जो सैयद शरीफ रदी साहब ने ये 406 में फौत हुए, तो उन्होंने किया, इनकी असल में किया है नहजुल बलागा, जिस पे शिया हजरत बहुत ज्यादा एतमाद करते हैं कि ये हजरत अली रदी अल्लाह तआला के लेक्चर्स हैं। तो सैयद शरीफ रदी साहब ने उसकी ये पूरी बुक्स है ये तैयार की है, तो इस पे शिया हजरत सबसे ज्यादा मुस्तनद इसी को करार देते हैं। तो ये है इसमें, इसलिए कि उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू वो इमामिया का, तो वो इसमें पहले इमाम हजरत अली रदी अल्लाह तआला को मानते हैं, तो इसलिए उनके जो इरशाद आते हैं उसको वो दीनी हुक्म समझते हैं, तो इस लिहाज से उनकी बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स हैं। अच्छा, इसी तरह खवारिज ने भी कुछ अहदीस लिखी, और जैसा कि खवारिज का मैं अर्ज कर चुका था कि उन्होंने पहले तो बगावतें की, लेकिन उनके यहाँ एक ग्रुप अल अबादिया एक फिरका बना के जिन्होंने ये छोड़ दिया कि नहीं जी हम ये कोई ये नहीं करेंगे, अब बगावत नहीं करेंगे, और उनको भी हुकूमत बन गई थी लीबिया के एरिया में। तो इनके बड़े स्कॉलर रबी बिन हबीब साहब 180 हिजरी, इन्होंने अहदीस नोट किए हैं। अबू याकूब अल वारजलानी ये 561 हिजरी में फौत हुए, तो उस टाइम में भी उन्होंने अहदीस की किताबें उन्होंने भी लिखी। तो इस तरह से यानी ये मुख्तलिफ रस्तों से अहदीस की बुक्स मिलने लगी। अच्छा, अब हम देखते हैं, अब वो जो हमने बात की थी जाली अहदीस हुई, तो वो जाली कहां से हुई, क्यों हुई? तो आपके जहन में ये होगा कभी ये कहां से आ गए कि अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात में जाली कैसे हो सकती, यानी ये लोग ईमान लाए तो वो कैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बात कर सकते हैं, कोई जाली बात कर सकते हैं, आपके जहन में होगा। तो इसके लिए ये एक हदीस भी आप गौर कर लें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया था कि अभी मेरे खिलाफ अगर कोई झूठी बात अगर मेरी तरफ मंसूख करोगे तो फिर तुम जहन्नम के लिए तैयार हो जाओ, ये इरशाद है। और ये इतनी बड़ी तवातुर के साथ कि हर हर टाइम में और बहुत सारे सहाबा किराम ने ये बयान की थी, तो इससे ये पता चलता है कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है कि जिसने भी जाली हदीस ईजाद की है तो एक बहुत बड़ा गुनाह किया उन्होंने, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को एक जाली तरीके से वो करना। तो इसके लिए आप ये देखिए कि क्या क्या रीजंस थी। गैर मुखलिस अफराद की जाली हदीस के इस्लाम का हुलिया बिगाड़ना, यानी बहुत से लोग के जो मुनाफिक बन के मुसलमान बने थे, ईमान तो बज़ाहिर उन्होंने ऐलान तो कर दिया था लेकिन असल उनका दिल अपने पुराने फलसफे और पुराने मजहब पे था, तो उनको एक ही आया कि चलो यार इन लोगों ने ये जो कुरान पे अगर ये रहेंगे तो फिर तो वो गुमराह नहीं होंगे,
तो चलो हम ये हदीस की ऐसी जगह आई है, इसमें हम ऐसी जाली बातें जो है वो कर दें कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आए तो आपकी ऊपर फिर लोगों में सवाल पैदा होंगे और वो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना आहिस्ता आहिस्ता छोड़ देंगे। तो प्रैक्टिकली कुछ ऐसी बड़ी खौफनाक किस्म की, कुछ ऐसी जाली हदीस, वो प्रोपेगंडा था तो वो आया। अच्छा, दूसरी रीजन आई सियासी प्रोपेगंडा, यानी मिसाल के तौर पर एक ग्रुप ने, अगर उसकी ख्वाहिश हो कि जनाब हुकूमत उनकी बन जाए, तो उन्होंने फिर बड़ी बड़ी जाली रिवायात वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे वो की, तो आम लोग के जो इतना पढ़े लिखे नहीं है तो वो इम्प्रेस हो जाते थे, वो भी उनके साथ शामिल हो जाते थे। उसके लिए आपको बड़ी एग्जाम्पल्स वो मिलेंगी कि जिसमें आपको आप अहदीस की बुक्स में, जैसे अबू दाऊद की आप बुक में आपको मिल जाएंगी और कुछ और स्कॉलर्स की भी मिल जाएंगी कि जिसमें वो आया कि जनाब इमाम महदी वो आएंगे और उसकी तुमने आपने उनकी मदद करनी है। तो बाद में पता चला कि जनाब ये असल में उन लोगों का था कि जो ताजकस्तान अजबकस्तान से लेकर निकले थे और वो हकूमत पे कब्जा करना चाहते थे, तो उन्होंने ये किया था। तो लोग मुतासिर होकर साथ साथ आने लगे और जनाब प्रोपेगंडा ऐसे पहुंचने लगा। अच्छा, फिर मुसलमानों के यहाँ दूसरी सदी में फिरकावारियत का सिलसिला भी आया, तो हर फिरके का जो पॉइंट ऑफ व्यू था उन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे हदीसें ईजाद कर दी और फैला दी, एक ये भी प्रोपेगंडा था। और प्रोपेगंडे के बारे में मैंने अर्ज किया था कि ये जर्मन के वजीर जो प्रोपेगंडा के रिस्पॉन्सिबल थे, उन्होंने ये इरशाद फरमाया था कि भी प्रोपेगंडा ऐसे करो कि झूठ को इतना फैला दो कि हर आदमी उसको सच मान ले, असल यही तरीका था। तो इस तरह से ये प्रोपेगंडा ऐसे फैला। अच्छा, दुनिया परस्ती भी मुसलमानों के यहाँ ये आ गई थी, ये पहली सदी में भी आ गया और दूसरी सदी में ज्यादा आ गया कि हुकूमत में प्रमोशंस हासिल करने के लिए, मुरीदों की तादाद का इजाफा करने के लिए ताकि लोग मुरीद बने उनके साथ आ जाए, और अपनी मार्केटिंग के लिए लोगों ने हदीस के इस तरीके को इस्तेमाल किया। मिसाल के तौर पर कैसे कि जैसे एक आदमी है, उसको गवर्नमेंट में जॉब मिली है, अब वो बादशाह से मुलाकात हुई तो अब वो देखा कि बादशाह, अब ये कुछ आपको मिलेंगे एग्जाम्पल कि जैसे इस बादशाह को जो है ना कबूतर बहुत पसंद है, तो वहां पे उन्होंने जनाब एक हदीस याद करके कि जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कबूतर बड़े पसंद है, ऐसी बात कर देनी, तो करनी, तो वो बादशाह जनाब खुश हो जाना, उसने उसको और प्रमोशन दे देनी, कुछ फंड दे दिया, कुछ और प्रमोशन हो गई। इस तरह की हरकतें लोगों ने की। अच्छा, मुरीद बनाने के लिए ये हुआ कि जनाब जैसे कोई ऐसी खौफ अजीब गरीब किस्म की कोई रिवायत ऐसे और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की वो कर दी और करके, तो लोगों को आया कि अच्छा ओ जनाब ये तो, ये इन बुजुर्ग को बड़ा पता है, ये तो बहुत बड़े स्कॉलर हैं, वो उनके जाके मुरीद बन गए और वो आजकल भी आपको मिलेंगे एग्जाम्पल्स। अच्छा, मार्केटिंग के लिए एग्जाम्पल एक वो रिवायत है कि जैसे एक साहब ने ये कर दिया कि एक वो बहुत अच्छी मिठाई वो बनाते थे, तो अपनी सेल बढ़ाने के लिए तरीका ये बना दिया कि जनाब वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मिठाई बहुत पसंद थी, तो अब वो आम आदमी को पता चलना वो जनाब ये तो है बड़ी बड़ी बरकत वाली चीज है, जनाब वो मिठाई और ले लेनी, तो जनाब उनकी सेल बढ़ गई। तो देखिए इस तरह की हरकतें लोगों ने की। अच्छा, अब ये मैंने कोई याद नहीं किया, बल्कि आप खुद अहदीस की बुक्स को पढ़ेंगे तो आपको पढ़ते पढ़ते आपके जहन में क्लिक हो जाएगा ये कैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा सकते हैं, ये नहीं लगता। तो फिर आप जब सर्च करेंगे आपको पता चल जाएगा कि जनाब ये जाली रिवायत। अच्छा, फिर आप देखिए नामाकूल अफराद की का नेक जज्बा पैदा करने के लिए एक तबलीगी मिशन के लिए भी कई हरकतें की गई। मिसाल के तौर पर यह कहना कि जनाब ये देखो जनाब ये आप कुरान मजीद की इन आयतों को अगर पढ़ेंगे तो आपको ये फायदा मिलेगा,
वो इसलिए कि ताकि लोगों में शौक आए। तो इसके लिए अब मैं अपनी बात नहीं करता बल्कि इसी जमाने के स्पेशलिस्ट मुस्लिम बिन हज्जाज साहब, जिनकी मुस्लिम सही मुस्लिम जिनकी मशहूर है, तो उन्होंने ये किया अपना मुकदमा। मुकदमा का मतलब कि अपना उन्होंने पहले चैप्टर में पूरी सिचुएशन बता दी थी, तो उन्होंने उसमें एक सिचुएशन बयान की है। तो अब देखिए कि क्या थी कि ज़िक्वान कहते हैं कि मैंने मदीना में ऐसे 100 आदमी देखे हैं कि जो नेक सीरत थे, मगर इन्हें रिवायत हदीस का अहल नहीं समझा जाता था और इनकी बयान करदा हदीस कबूल नहीं की जाती थी। अब्दुल्ला पर मुबारक कहते हैं, अब ये मुख्तलिफ स्कॉलर्स हैं उनके नाम, उनका उनकी रिसर्च वो बयान कर रहे हैं कि असनाद हदीस उमूर दीनी में से हैं, अगर असनाद ना होती तो आदमी जो चाहता कह देता। जिस मजलिस में मेरी मौजूदगी में अब्बाद बिन कसीर नामी एक जाहिद, एक बहुत नेक आदमी का जिक्र आता है, तो मैं इनकी दीनदारी की तारीफ करता, लेकिन यह भी कहता कि इनकी बयान करदा अहदीस कबूल नहीं की जाएंगी। याया बिन सईद अल कुतान कहते हैं कि मैंने नेक लोगों से बढ़कर किसी को झूठी अहदीस बयान करते नहीं देखा। अब वो झूठी अहदीस क्यों करते थे? ताकि लोगों में नेकी का शौक आ जाए, बस ये था भाई। उसके लिए आप कुरान पाक को अगर आप बयान करते होते या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिलायबल अहदीस को बयान करते तो वही बहुत था, लेकिन उन्होंने फिर नई नई किस्म की ऐसी यूनिक किस्म की बातें, मिसाल के तौर पर ये कहना कि जनाब आप अगर आप ये नेकी करेंगे तो आपको जन्नत में आपको वहां पे एक बड़ा समुंदर आपको मिल जाएगा। अब इस किस्म की बातें करना, तो ये सिर्फ प्रोपेगंडा था कि जनाब लोग नेकियों पे आ जाए, और इसी की आपको जाली रिवायात आपको उन लोगों से मिलेंगी कि जो एक तबलीगी मिशन के तौर पर वो जो एक ये नेकियों की तरफ लगा रहे होते हैं ना, तो उनमें आपको बड़ी ऐसी रिवायतें आपको मिलेंगी जिसमें आपको बड़ी अजीबोगरीब सी नजर आएंगी, तो वो असल में जाली रिवायतें होती। तो ये आप नेकी के तौर पे भी किया, लेकिन चार रीजंस तो वो थी कि जो एक मनफी एतबार से कि या तो इस्लाम का हुलिया इसको हम बिगाड़ें, या एक अपने पॉलिटिकल प्रोपेगंडा या फिरके की प्रोपेगंडे के लिए हम फैलाएं, या फिर अपनी मार्केटिंग के लिए अपने मुरीद बढ़ाने के लिए हम कर लें और हुकूमत में कुछ प्रमोशन मिल जाए, इस चक्कर में लोग ये हरकतें करते रहे और नेक लोग भी ये हरकत करने लग गए। तो ये सबसे बड़ा फितना है, यानी पहली और दूसरी सदी में इस हद तक बड़ा फितना फैला। इसके लिए आप ये इमेजिन करें कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रदीलानु जो 73 हिजरी में वो फौत हुए, बहुत बड़े स्कॉलर, तो उन्होंने ये बयान किया कि अब हुआ क्या कि एक हजरत अली रदी अल्लाह तआला के जो जो उनके लेक्चर्स थे, तो वो एक कोई लेके आया उनके पास, देखें जनाब अली रदी अल्लाह तआला ने ये फरमाया। अच्छा, अब उन्होंने वो पूरा पढ़ा तो देख के कहा कि भाई इसमें कुछ बातें तो हैं ठीक के वाकई उन्होंने फरमाया ऐसा कि अब्दुल्ला बिन अब्बास जो है हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु दोनों के कजन हैं एक दूसरे के, तो कहा कि भाई बिल्कुल मैंने सुना है ऐसे कहा, लेकिन भाई ये जो बातें हैं जो तुमने लिखी हुई है ना, अगर अली रदी अल्लाह अन्हु ने ये कहा होता तो फिर उन पर अल्लाह का अजाब आ जाता, तो ये हो ही नहीं सकता कि उन्होंने ये फरमाया, इसलिए ये जाली रिवायत उनके बारे में की गई है। तो इसे इमेजिन करें कि तब से ही ये अपना पॉलिटिकल प्रोपेगंडे के लिए वही सिलसिला शुरू हो गया था। अब ये जाली या कबाइली ये काबिल एतमाद अहदीस की रिसर्च का फिर तरीका क्या था? अब ये हम देखते हैं कि इन मुहद्दिसीन, मुहद्दिस वो लोग थे कि जो हदीस की रिसर्च करते थे। अब देखिए पहले हम स्टेप से करते हैं बात, मतन। मतन क्या है कि एक हदीस में जो बात है वो बात क्या कुरान मजीद सुन्नत और अकल के मुताबिक है या नहीं है, पहले वो ये चेक करते कि जो हदीस में जो बात है वो क्या माकूल है, हदीस कुरान और दीगर हदीस से मुताबकत रखती है या नहीं, क्या ये हदीस माकूल है भी कि नहीं है। यानी अगर आपको कुछ किसी हदीस में ऐसी बात नजर आए कि जो कुरान मजीद के खिलाफ हो बात,
अगर इसका मतलब फिर यही हो सकता है कि या तो ये जाली है या फिर जिन साहब ने ये हदीस को बयान किया उनसे कोई गलती होगी, बस यही बात हो सकती है। अच्छा, इलॉजिकल कोई बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी फरमाया ही नहीं। तो अगर कोई इलॉजिकल कोई बात अगर आ जाए हदीस में, तो समझ लीजिए कि वो एक जाली रवायत है कि जो प्रोपेगंडा के लिए किसी ने ईजाद की। अच्छा, दूसरा स्टेप आया जिसको सनद कहते हैं, जिसको चेन ऑफ नैरेटर्स। ये क्या है कि चेन ऑफ नैरेटर्स वो है कि जिन लोगों के नाम से ये हदीस पहुंची है। तो ये चेक करें कि किताब से लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर इंसान के नाम है या कुछ गायब है बीच में। अब ये वही एग्जांपल मैं आपके सामने, ये जो रेड कलर में आपको आ रहा है, तो ये स्कॉलर्स के नाम है। क्या अबू दाऊद साहब ने ये किताब लिखी है, उन्होंने मुस्तद और अबू बकर बिन शेबा से ये ली है। अब उन लोगों ने कहाँ से ली है, उबैदुल्ला बिन अलखनस से ली है। उन्होंने कहाँ से ली है, वलीद बिन अब्दुल्ला से ली है। उन्होंने किससे पूछा है, यूसुफ बिन मालिक से। और फिर उन्होंने किससे पूछा है, अब्दुल्ला बिन अमर रदियल्लाहु अन्हुमा से। तब इन ये जो पांच छह आदमी जिनके नाम आए हैं, तो इसको सर्च करने के बंदे क्या रिलायबल है, क्या ये रावी अपनी असनाद से हदीस ले सकता था या नहीं, क्या ये रावी काबिले एतमाद है या नहीं। अब आपके ज़हन में आएगा ये कहाँ से पता चलेगा जी। तो बुखारी और मुस्लिम दोनों बड़े स्कॉलर्स, इस तरह कुछ और स्कॉलर्स भी, उन्होंने ये पूरी जिंदगी इस काम में लगाई कि एक एक रावी के उस शहर में चले गए, जाके उस मोहल्ले में मिल लिए। अगर तो वो साहब उनकी जिंदगी में ये साहब भी जिंदा है तो जाके मिल लिए, पूछ लिया, देख लिया, चेक कर लिया, पता चल गया बंदे रिलायबल है कि नहीं, या वो किसी प्रोपेगंडे वाले हैं कि नहीं। अच्छा, अगर वो फौत हो गए तो कोई बात नहीं, उनके बेटे मिल गए, पोते मिल गए, उनके पड़ोसी, उनके बच्चे मिल गए, उनसे पूछ लिया जनाब ये साहब थे, ये कहाँ रहते थे, क्या करते थे, कैसी लाइफ थी इनकी, क्या लाइफस्टाइल था, तो पता चल जाता। अच्छा, फिर ये कि उस्ताद जो है, क्या वो शक ये हदीस ले भी सकता है कि नहीं। मिसाल के तौर पर ये देखिए कि अबू बकर बिन शीबा पता चला रिलायबल है। अच्छा, अब ये भी चेक कर लें, उबैदुल्ला बिन अखनस से कभी मुलाकात भी हुई है उनकी कि नहीं हुई, तब पता चला कि जनाब दोनों एक ही शहर के हैं और एक ही टाइम के हैं, फिर तो ठीक है। लेकिन अब अगर ये पता चले कि अबू बकर साहब तो पैदा हुए हैं लेट सपोज 200 हिजरी में, और उबैदुल्ला बिन अलखनस साहब जो है वो 190 हिजरी में फौत हो गए, तो फिर मुलाकात कैसे हो सकती है। फिर तो इसका मतलब ये है कि बीच में से कोई मिस है, तो इसलिए इसका मतलब है कि वो पता नहीं वो रिलायबल है कि नहीं है, जो भी गायब आदमी इसको वो चेक करते थे। अच्छा, फिर ये चेक किया, क्या ये रावी हदीस को सुनकर महफूज रखने और ठीक ठीक तरीके से आगे बयान करने की अहलियत रखता है, और रावी का हफ्जा कैसा है कि वो एक हदीस उन्होंने किसी स्कॉलर से सुन ली है, सीख ली है, तो उसको उन्होंने क्या रिकॉर्ड रखा, यानी क्या लिख के रखा है, या वैसे याद के रखा है तो याद के रखा है, तो इनकी क्या सलाहियत कैसी थी, हाफ़ज़ा कैसा था कि याद भी सकते थे या नहीं। और फिर चौथी चीज़ ये भी चेक की कि जनाब ये रावी के ख़ास सियासी पार्टी या मजहबी फिरके से ताल्लुक़ रखता है या नहीं, किसी का एजेंट रहा है कि नहीं। तो अगर पता चला वो किसी के एजेंट है तो फिर बंदा ही रिलायबल नहीं है भाई, उसकी जो भी बात है हम एक्सेप्ट नहीं करते। तो ये मतलब, यानी ये बात नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को हम रिजेक्ट कर रहे हैं, नहीं, बल्कि उसका ये मतलब होता था कि जनाब ये जो बात आई है ये बात कोई रिलायबल लोगों से नहीं पहुंची है, तो हम ये नहीं कह सकते कि ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है या नहीं है, हमें नहीं पता, बस ये बात। इसलिए अब आप देखिए, एक चीज तो ये इसको सनद कहते हैं। अच्छा, दूसरी वो जो मतन की थी कि जो हदीस में बात है वो कोई मकूल है कि नहीं, तो मतन वो है कि जो असल बात है। तो अब ये अब्दुल्ला बिन अमर रदियल्लाहु अन्हु की बात है कि उन्होंने फरमाया, अब वो साहबी हैं और बड़े स्कॉलर रहे, तो उनकी हिस्ट्री में हमें पता चला, तो उन्होंने वो क्या बयान किया, वो बात क्या रिलायबल है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो बात सुनता था लिख लेता था ताकि इसे याद कर सकूं। तो क्रैश के बाद अफराद ने मुझे
इससे रोका और कहने लगे, आप क्या हर चीज सुनकर लिख लेते हैं, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंसान है और कभी गुस्से और कभी खुशी से भी बात करते हैं। तो मैंने लिखना छोड़ दिया और फिर इसका जिक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया, तो आपने अपनी उंगली से अपने दहन मुबारक की तरफ इशारा करके फरमाया कि लिख लिया करें, इसकी कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है कि यहाँ से सिवाय हक्के और कुछ नहीं निकलता। अब यह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो अब्दुल्लाह बिन अमर रदियल्लाहु तआला अन्हु, जो बड़े स्कॉलर साहबी हैं, उन्होंने ये बयान किया। अच्छा, ये तो बात रिलायबल लगती है कि जनाब पहले लिखते थे, लोगों ने ये बात की तो उन्होंने कुछ अरसे की, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा। अब अगली बात है कि क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बताया कि भी मेरे मुंह से जो बात निकलती है बेशक लिखा करें, इसमें कोई हक के सिवा और कुछ नहीं निकलता। अब ये आपके जहन में होगा, ये कुछ लॉजिकल है बात ये, तो उसके लिए आप कुरान पाक में पढ़े तो उसमें ये पता चल गया कि अल्लाह ताला अपने रसूल पे बहुत मजबूती के साथ रखते हैं कि वो सिर्फ सही तरीके से, सही सही रास्ते से कुरान को पहुंचाए। और फिर कुरान पाक में ये भी बताया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ नहीं बोलते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरे अरबों को, उनको इवन नबुवत से पहले ही उनको वही कहते थे कि ये बिल्कुल सच बोलने वाले, सादिक और अमीन उनका टाइटल था। और क्यों था? कि वो समझते थे कि बिल्कुल ये झूठ नहीं बोलते, कभी इतना एहतियात करते। तो भाई इसका मतलब ये है कि ये जो हदीस की बात है वाकई रिलायबल माकूल बात है। इससे पता चला कि ये रिसर्च करते हुए आप इस सनद को देखा। अच्छा, अगर आपको ये पता चल गया कि अबू दाऊद साहब से लेके और फिर सारे रावी रिलायबल हैं, तो फिर तो मतलब ये वाकई एक माकूल, एक सही हदीस है। सही का मतलब कि ये बिल्कुल रिलायबल हदीस है। तब आप ये देखिए कि इस पे मजीद क्या ये रिसर्च हुई कि एक देखिए मुतवातर यानी जाली या काबिल एतमाद हदीस की रिसर्च में क्या करते हैं। एक तो मुतवातर, मुतवातर का मतलब ये है कि एक्सट्रीमली ऑथेंटिक ये बात है और 100% बिल्कुल रिलायबल है। मुतवातर का मतलब क्या होता है कि हर टाइम में हजारों लाखों लोग वही बात कह रहे हैं। उसके लिए आप प्रैक्टिकली एग्जांपल देख लीजिए, हज। अब आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम की अहदीस पढ़ लें और फिर बीच में आप मुख्तलिफ टाइम की बुक्स आप पढ़ लें और आजकल में आप प्रैक्टिकली हज को देख लें, तो आपको नजर आएगा सेम एक ही तरीके से हो रहा है। इसका मतलब है कि ये बिल्कुल मुतवातर है और इसमें लाखों लोग ऐसे ही हज कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि ये रिलायबल है, 100% रिलायबल। अच्छा, इसी तरह एथिकली कोई बात अगर इरशाद हुई है और इसमें हजारों लोग जो है वही बयान कर रहे होते हैं, तो इसमें ये हो ही नहीं सकता प्रैक्टिकली कि इसमें सारे के सारे बिल्कुल झूठ बात पे सारे मान जाएंगे, लॉजिकल नहीं है ना। इसके लिए आप बिल्कुल तवातुर की एग्जांपल आप ये देख लीजिए कि आज के टाइम से लेके आप कुछ अरसा पहले ये सोच लें कि जनाब 2001 में 9/11 हुआ था कि टावर्स तबाह हो गए थे हवाई जहाजों के जरिए। इसमें कोई इख्तलाफ है पूरी दुनिया में? सारे एग्री होंगे। अच्छा, फिर 1947 में पाकिस्तान और इंडिया को अंग्रेजों ने आजाद कर दिया था, क्या इसमें कोई इख्तलाफ आपको नजर आएगा? कहीं भी नहीं होगा ना। तो ये है तवातुर की एग्जांपल। तो इसमें तो इंतहाई ऑथेंटिक है ये बात। अच्छा, उससे पुरानी आप हिस्ट्री में पढ़े जाए तो जनाब अबू बकर रदियल्लाहु तआला अन्हु खलीफा होते थे, इसमें भी कोई इख्तलाफ आपको नहीं मिलेगा। अच्छा, बीच में आप सोच लें किसी टाइम में, तो कुछ टाइम कुछ इंफॉर्मेशन तो आपको बिल्कुल ऑथेंटिक मिलेगी, एक्सट्रीमली
इसलिए कि हर आदमी यही बात कह रहा है। अब ये तो नहीं हो सकता कि सारे मिलके झूठ इकट्ठा कर लें, ईजाद कर लें, ये नहीं होता। तो ये मुतवातर। अच्छा आप देखिए दूसरी तरह की हदीस होती है जिसे खबरे वाहिद कहते हैं। वाहिद का मतलब एक, तो अरबी में कहते हैं, लेकिन एक बकायदा एक ये इस इल्म के अंदर इनकी मीनिंग ये बना कि एक या चंद अफराद के जरिए कोई हदीस आए तो भी ये तो 1% से लेके 90% तक रिलायबल हो सकती है। इसके लिए फिर स्कॉलर्स ने क्राइटेरिया वही बताए जो मैंने एग्जांपल के तौर पर यही जो क्वेश्चंस थे कि ये रावी कितने रिलायबल हैं, बात कितनी रिलायबल है या नहीं है, इन सब क्वेश्चंस के अगर सारे जवाब मिल जाए तो इसको कहते हैं सही। अब सही का मतलब ये नहीं होता कि ठीक है, यानी सही का मतलब होता है ऑथेंटिक, रिलायबल। और इसके लिए आप 80-90% कह सकते हैं कि इस हद तक हमें यकीन है कि जनाब ये बात बिल्कुल रिलायबल है, ऑथेंटिक बात है। फिर उन्होंने बीच का भी टाइटल रख दिया हसन। हसन कहते हैं फेयर है कि मुनासिब है कि 50-80% तक उम्मीद है कि ये रिलायबल हदीस होगी। अच्छा उससे अगर कम नीचे चले जाए तो जईफ कहेंगे कि जिसको 1-50% कह लेंगे, वीक, बहुत कमजोर हदीस है, इसको तो हम नहीं कह सकते कि वाकई को 100% नहीं हमें यकीन कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया होगा कि नहीं। और फिर बिल्कुल आखिरी स्टेप पे मौजू, यानी जिसको फेक, स्कैम जिसे आप कह लें, इंतहाई अनरिलायबल है, जिसे आप 100% कह लें या -100% कह लें कि बिल्कुल ये जाली बात है। यानी ये अपने वही जो क्वेश्चंस जो आपके सामने मैंने रखे थे इसी को करते हुए आप गौर कर लें तो अगर सारे में पता चले हर तरफ से ये नॉट रिलायबल है, फिर तो भई है तो मौजू यानी अनऑथेंटिक, फेक, कि बिल्कुल ये तो जाली बकवास ही है और कुछ नहीं। तो इस हद तक स्कॉलर्स ने रिसर्च की और एक एक रिवायत पे रिसर्च हो गया। इसके लिए एक जर्मन स्कॉलर डॉक्टर अलॉयस स्प्रेंगर, ये 1893 में वफात हुए, तो इन्होंने जो बयान फरमाया है इसको आप का मैं तर्जुमा आपके सामने अर्ज कर देता हूं। कहते हैं कि ना तो माजी और ना ही दौरे जदीद में किसी कौम ने अस्माउर रिजाल जैसी गैर मामूली साइंस पैदा की जिससे 5 लाख मुसलमानों के हालात जिंदगी का इल्म हो सकता है। अब ये जर्मन स्कॉलर ये कह रहे हैं, गैर मुस्लिम है। और ये अस्माउर रिजाल क्या है कि ये वो है कि ये जो रावी, जो लोग भी आपके चेन ऑफ नरेटर्स हैं कि जिन लोगों के नाम से हदीस आ रही है वो बंदे रिलायबल हैं कि नहीं है, तो हर हर आदमी की जब रिसर्च करके उन्होंने एक एक आदमी की पूरी डिटेल बयान कर दी है तो जनाब फिर इसको कहते हैं अस्माउर रिजाल, कि लोगों के नाम और उनकी डिटेल कि ये बंदे किस हद तक इनकी क्या लाइफ रही है। तो इसके लिए फिर ये इसको स्प्रिंगर साहब ने इसमें यही किया कि भी ये किसी कौम में भी ये रिसर्च नहीं हुई जैसी मुसलमानों ने ये की है कि जनाब इतने 5 लाख बंदों की पूरी डिटेल मिल जाती है कि बंदे क्या करते रहे जिंदगी में। आप खुद इमेजिन कर सकते हैं कि इस हद तक रिसर्च हो चुकी है। अब आप कहेंगे कि आप कैसे हासिल करें, तो इसके लिए मैं आपको एक बड़ा सिंपल तरीका बता देता हूँ। अब तो ये हो गया है कि हर हर रावी की एक पूरी सॉफ्टवेयर बन चुके हैं। अब मिसाल के तौर पर इनमें से किसी को आप सर्च करना चाहें, मसलन वलीद बिन अब्दुल्ला बिन अबी मुगीस ये कौन साहब है, तो आप गूगल पे ही आप अगर ये पहले तो आप ये सर्च कर लें कि अस्माउर रिजाल, इसके जरिए आप सर्च करें तो आपको कई वेबसाइट्स मिलेंगी। फिर आप उन वेबसाइट्स में ये वलीद बिन अब्दुल्ला बिन अबी मुगीस के नाम पे आप सर्च करेंगे तो उन साहब की पूरी हिस्ट्री आपके सामने आ जाएगी कि वो बंदे क्या थे, क्या करते थे, क्या इनकी लाइफस्टाइल थी, क्या ये रिलायबल थे कि नहीं थे, ये सब आपको जवाब मिल जाएंगे। अच्छा आप कहेंगे जी ये हो सकता गलत हो,
कह सकते हैं आप। तो दूसरी वेबसाइट पे भी देख लें कि कुछ और स्कॉलर्स ने, तो हर तरफ से अगर एक ही आ रहा है तो फिर इसका मतलब है कि इनकी लाइफ स्टाइल, बहरहाल पता चल गई कि ये साहब वलीद साहब रिलायबल थे कि नहीं थे। फिर आप दूसरे को सर्च कर लें। लेकिन आपके लिए थोड़ी सी मुश्किल ये है कि आपको अरबी आनी चाहिए, क्योंकि अरबी में लिखा हुआ है, और ये अरबी आपने अगर अरबी कीबोर्ड है आपके लैपटॉप में तो आप उसके जरिए सर्च कर सकते हैं। सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा सब कुछ, ये अरबी में ही अभी तक ये पूरा डेटा इस वक्त, लेकिन हो सकता है कि कुछ अरसे में जाके ये इंग्लिश में भी ट्रांसलेट होकर सारा आ जाए। अच्छा, अभी आपके पास अगर अरबी कीबोर्ड है तो उससे आप ये कर सकते हैं, तो करें। अच्छा, आपको कुछ लफ्ज नहीं समझ में आया तो नो प्रॉब्लम, उसके जरिए तो फिर आप गूगल के जरिए ही आप उसका मीनिंग आप समझ लें अरबी का, तो आपको इंग्लिश और उर्दू में भी आपको मिल जाएगा कि जिससे आपको पता चल जाए। तो ये देखिए कि ये हदीस रिसर्च है जो मुसलमानों ने की, और फिर इससे अगला स्टेप हुआ कि एक हदीस रिसर्च पर बुक्स लिखी गई, यानी कोई एक इल्म नहीं बल्कि बहुत सारे उलूम बने, यानी इतना कॉम्प्लिकेटेड मामला बन गया ना। अब ये देखिए कि कैसी बुक्स हैं, उलूमुल हदीस से मुतल्लिक अमूमी कुतुब, आम बुक्स हैं कि जिसमें ये हदीस में ये है, बस इतनी बात। जैसे वो अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की आप मसनद अहमद बिन हम्बल बुक को पढ़ लें तो उसमें वो सारी हदीसें मिल जाएंगी। मुहद्दिसीन की तरबियत, एक ही अगला स्टेप हुआ कि भी जो हदीस को बयान कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, तो वो बंदे की भी रिलायबल होनी चाहिए ना, उनकी एक ट्रेनिंग भी होनी चाहिए ताकि ये हो जाए कि पता चले कि जनाब उन्होंने कैसे करना। इस पर भी बुक्स लिखी हुई। अब आप कहेंगे कौन सी बुक्स, तो इसी पे आप अगर सर्च अप कर लें तो आपको 10 बुक्स के नाम मिल जाएंगे। फिर आप उसी, ये अरबी में ही बुक्स हैं तो आप उसी पे अरबी में आप क्लिक कर लेंगे गूगल में तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएंगे। इस हद तक है। गरीबुल हदीस की बुक्स भी हैं, यानी गरीबुल हदीस के अजनबी हदीस, यानी ऐसी हदीस है कि भी और किसी बुक में नहीं आता, सिर्फ एक ही बुक के अंदर ये लिखी हुई है, और ये अजीब सी बात है। अब ये रिलायबल भी है कि नहीं, आप सर्च करेंगे। इसमें भी बुक्स अलग स्कॉलर्स ने लिख दी ताकि ऐसी अजीबोगरीब किस्म की हदीस को हम इकट्ठा कर लें। मुश्किल हदीस का फन, एक ये फन बना कि एक मुश्किल, मुश्किल का मतलब ये वही उर्दू वाला मुश्किल है कि तजाद को कैसे रफा किया जाए, यानी मुश्किल का मतलब अरबी में भी यही होता है कि एक भी इसमें अजीब मुश्किल से मामला आ रहा है, इसको कैसे हम करें, तो इसकी रिसर्च कैसे करें, इस पे भी बुक्स लिखी गई। नासिख और मनसूख का इल्म, नासिख और मनसूख का मतलब ये होता है एक कि भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई अगर इरशाद फरमाई है तो क्या ये क्यामत तक के लिए है, या एक खास टाइम पे ही कोई, या किसी खास इंसान के लिए कोई इरशाद फरमाया, तो उस पर आप रिसर्च करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर एक साहबी को ये फरमाया कि भी आप ये चलें, उसकी मिसाल नहीं लेते, आप आजकल के ज़माने में ये कर लें तो ये नासिख और मनसूख का पता चलेगा। कि जैसे आप मिसाल के तौर पर अपने स्टूडेंट्स को, अपने बच्चों को कहते हैं कि बेटा हमेशा सच बोला करें, झूठ ना बोला करें, तो ये बात कैसी होगी? ये बात तो ऐसी होगी कि आपके बच्चे से लेके और क्यामत तक के हर इंसान के लिए वैलिड होगी बात। लेकिन मिसाल के तौर पर आप अगर अपने स्टूडेंट को कहते हैं कि बेटा जरा आप प्लीज चाय ले आइए, तो ये बात तो फिर सिर्फ अपने उस स्टूडेंट के लिए या अपने बेटे के लिए बात ही है ना, या पूरी क्यामत तक के लिए तो हुक्म नहीं है कि भी सारे लोग आपको चाय ला ला के देते रहे। तो ऐसे ही हदीस में भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर किसी एक खास सहाबी को एक खास टाइम पे कोई इरशाद फरमाया तो बस वो उन्हीं के लिए है, ये कोई क्यामत तक का हुक्म नहीं है। और ये भी है, आपको चेक कर लेना चाहिए कि जनाब ये बात, और अगर एथिक्स की बात है वो तो क्यामत तक के लिए, तो ये आप रिसर्च ये भी करते हैं हदीस में। खास ज़ईफ़ हदीस
पर बुक्स यानी कुछ स्कॉलर्स ने ऐसी अनरिलायबल अनऑथेंटिक हदीस है इसको भी इकट्ठा करके किताबें लिख दी ताकि तुम्हें पता चल जाए भी कि ये अनरिलायबल। उसके लिए मिसाल के तौर पर आप एक बड़े स्कॉलर गजाली साहब की बुक पढ़ लें। अच्छा, आप एक कोई जाली हदीस आपको चेक करना हो ना कि ये कौन सी, ये कहाँ लिखी हुई है कहाँ, तो आपको वो गजाली साहब की बुक में आपको मिल जाएंगी, अनरिलायबल अनऑथेंटिक हदीस वहां इकट्ठी आपको मिल जाएंगी। अलल हदीस एक, ये भी एक फन बना जिसको पोशीदा खामी, यानी उस हदीस के अंदर ऐसी कोई बात है कि जो आम आदमी को नहीं समझ में आती लेकिन स्कॉलर जब रिसर्च करते हैं उसे समझ आ जाती। अच्छा, ये मसला, ये इशू है, तो इस पे एक बकायदा बुक्स इस पे लिखी गई है। तसहीफ एक ये फन बना के गलतियों की वजूहत कि क्या रीजंस हैं जिसपे ये गलतियां आती हैं हदीस में, तो वो आप रिसर्च करते हैं। शुरूहुल हदीस वजाहत, यानी एक हदीस ने पूरी बात किया तो एक स्कॉलर ने पूरी रिसर्च करके और बताया कि जनाब इसका मतलब ये है, इसमें ये असल बात कि इसमें तो आज तक बहुत सी बुक्स, शरा शरा मुस्लिम आप जैसे सर्च करें आपको ये बुक मिल जाएगी, शरा बुखारी अगर आप करें वो भी मिल जाएगी आपको, ये उर्दू में भी मिल जाएंगी आपको। अच्छा, उलूमुर रिजाल, अब रिजाल वो थे कि वो लोग थे कि जिनके जरिए से हदीस आई है तो उन पे बुक्स लिखी गई। जरा तादील, जरा तादील ये होती है कि बंदा रिलायबल है या नहीं रिलायबल, तो ये जरा, जरा का मतलब होता है कि उस पे रिसर्च करना देखना। तादील, तादील का मतलब होता है कि अब ये कंफर्म हो जाना कि हाँ जी ये रिलायबल है, ये पूरी इस पे बुक्स लिखी गई। सहाबा कराम और ताबीन की हालात जिंदगी पे बुक्स, अच्छा सहाबा ताबीन ही नहीं बल्कि उसके बाद के जमाने के स्कॉलर्स पे भी बुक्स लिखी गई। मुदलसीन पर किताबें, यानी ऐसे लोग के किसी रावी के नाम को छुपाते रहे, यानी अपना नाम तो लिख दिया बता दिया लेकिन अपने उस्ताद का नाम नहीं लिखा हुआ, क्यों नहीं लिखा हुआ, अभी पता चला कि उनके जो उस्ताद थे वो रिलायबल नहीं थे, तो उनपे एक पूरी बुक्स भी जिन लोगों ने रिसर्च की उन्होंने लिख दी। अदराज पर किताबें, यानी रावी के जुमले का हदीस में इजाफा, यानी कुछ ऐसे रावी भी हैं जिन्होंने एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात वो बयान किया लेकिन बीच में कोई अपना जुमला भी ऐड कर लिया, इसमें भी बुक्स लिखी गई कि जनाब ये साहब ये हरकत करते थे तो इसलिए उस पर एहतियात करें, इतने रिलायबल नहीं है। हम उम्रों से रिवायत या बड़ों से छोटों से रिवायत, इस पर भी बुक्स लिखी गई। इसका क्या मतलब है कि मिसाल के तौर पर आप ये सोचिए कि लेट्स सपोज आप फॉर एग्जांपल आप पैदा हुए 1970 में और फर्ज कर लें, ये नहीं चले आपकी मिसाल ना लें वो अच्छा नहीं लग रहा, एक कोई रावी लेट्स सपोज वो 200 में वो पैदा हुए और 250 में फौत हुए, उनकी लाइफ हमें ये पता चली, ठीक है। तो अब पता चला कि वो साहब जो है जिनका नाम आप कर लें फर्ज कर लें अब्दुल्ला, अच्छा वो अब्दुल्ला साहब जो है वो 200 में पैदा हुए 250 में फौत हुए लेकिन उन्होंने अपने उस्ताद का जो नाम बयान किया है फर्ज कर लें कि उनका नाम है अहमद, तो वो अहमद साहब जो है ना 260 में पैदा हुए और 350 में फौत हुए, तो आप खुद सोचें ये रिलायबल है कि वो शागिर्द पहले ही फौत हो चुके हैं और उस्ताद बाद में पैदा हुए। इस चीजों को सर्च अब करते हैं कि भी अगर ऐसा है तो फिर ये क्या मकूल है। अच्छा, अगर पता चला कि वो अब्दुल्ला 250 में फौत हुए थे जो उनके उस्ताद है ना वो उनसे कोई 5 साल बाद ही पैदा हुए 205 में पैदा हुए, तो इसका मतलब है चलो माकूल है कि ठीक है उनसे 5 साल छोटे हैं लेकिन चलो उनसे कुछ सीख लिया, ये हो सकता है, लॉजिकल है। तो आप ये सब चीजें सर्च करते रहे। फिर रावियों के रिश्ते कि किस रावी का किससे क्या रिश्ता है, क्या वाकई उनसे मिल सकते हैं उनसे हुआ है, तो आप पता चला कि जनाब शागिर्द बता रहा है कि जनाब मैं दमिश्क में पैदा हुआ और फिर वो मराकश के किसी उस्ताद से सीख रहा है, तो भी ये चेक कर लें भी आप कभी पहुंचे हैं मराकश और आपने, या आप इंडिया में कभी पहुंचे हैं वहां से आपने उनसे सुनी है बात, तो अगर तो वो पता चला वाकई उनका सफर हुआ है पहुंचे ठीक है, लेकिन अगर पता चला कभी मिले ही नहीं या कभी हज में नहीं मिले
तो फिर तो रिलायबल नहीं, ये अब चेक करते हैं। मिलते जुलते रावियों पर किताबें भी लिखी गई, कई रावी ऐसे होते हैं उनके नाम मिलते जुलते, जैसे अब्दुल्ला बहुत सारे होंगे, तो भी वो कौन है, इनका क्या मामला, इस पे बुक्स लिखी गई। तबका से मुतल्लिक किताबें, तबका क्या है, जिसको आप पीयर ग्रुप कहते हैं, कि यानी कई स्कॉलर वो एक ही उस्ताद के शागिर्द हैं, यानी आप क्लास फेलो हैं, तो फिर ठीक है। इस पे भी बुक्स लिखी गई कि जनाब ये साहब फुला के, यानी अब्दुल्ला जो है वो अहमद के क्लास फेलो रहे हैं, इस पे भी बुक्स हैं। शहरों से मुतल्लिक बुक्स भी लिखी गई कि जनाब किस शहर है उसमें कौन कौन लोग रहते रहे। तो इस तरह यानी आप सोचें इतनी बड़ी रिसर्च कहाँ मिलेगी आप। तो जनाब ये एक हदीस, एक रिसर्च, इसके मेथड पूरे मैंने अर्ज कर दिए। तो यहाँ पे अब हम बात, आपके जहन में बहुत सवाल होंगे, आप जो भी है पूछ लीजिए। अगले लेक्चर में हम इल्मुल फिका की हम स्टडी करेंगे कि उसमें क्या क्या इल्म इंसानों ने सीखे और क्या मामला हुआ। तो अभी हदीस में आपके जहन में बड़े सवाल होंगे, तो मैं इंतज़ार करूँगा कि आप कोई भी ईमेल कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर व अहसनल जज़ा।